ओम शांति ओम शांति। नमस्कार, स्वागतम। वी वुड लाइक टू वेलकम यू ऑल ऑन आई इंडिपेंडेंट रिसर्च टेक सोसाइटीज आयुष समृद्धि इंटरनेशनल वेबिनार सीरीज। Due to your blessings, cooperation, support, and contribution, we are really so much obliged that we are going to achieve today 405th milestone within these 2 years. So we are really grateful to you all. Welcome, welcome, sir. Welcome, V.K. Agnihotri, sir. Welcome Vishnu Prasad Sharma ji, welcome other respected Chandrabhushan Jha ji, welcome Jagdishwar ji, welcome respected Banan Thangavelu sir, welcome, swagatam. Our today's speaker Vaidya Parul Joshi ji, welcome, swagatam. And Mrinal Akre ji, welcome. Sabhi ka swagat hai. Thank you, sir. Today's subject is also unique, genetic diseases. We all are having pets in the home. Generally, maximum persons are having any of the pet, maybe bird, maybe mammal, whatever it may be. But we are not very much aware about zoonotic diseases. So today, the subject, and I'm really grateful to Madam Parulji and Mrinal, both of them, that they have self desired for this unique topic. Welcome again. Now I would like to request Professor V.P. Sharma ji, former principal government Ayurvedic College Guwahati and president Vishwa Ayurved Parishad Assam, to welcome the audience and experts. Welcome, sir. Thank you. Namaskar. Good evening to everybody. Respected Professor Madan Thangavaluji, respected Professor Sri Jha, respected Professor V.K. Agnihotri ji, respected Dr. Pavan Kumar Sharma ji, eminent speaker, distinguished guests, ladies and gentlemen. Today we have evening webinar on Ayush for zoonotic disease, most important subject. So in this subject, we have eminent speaker, Vaidya Parul A. Joshi from Gandhinagar, Dr. Mrinal R. Akre from Rajkot. I welcome all the eminent speaker, distinguished guests, ladies and gentlemen, to this important evening webinar on Ayush for zoonotic disease. I welcome all of you. Thank you. Namaskar to all. Thank you. Thank you, sir. Thank you very much. Now I would like to request Professor Madan Thangavelu, sir, genome biologist from Cambridge University, UK. Welcome, sir. Welcome. Now stage is yours. We have senior Jha ji with us, so we can call. But please, namaskar. Pranam, sir. Ramji, namaskar. Thank you for bringing again, all of us together on the 405th webinar of the Independent Research Ethics Society. We are very fortunate today to be celebrating the World Zoonosis Day. And if we, again, once again, I wish to share here before I give the floor to our esteemed speakers today. I just want to show what is the thinking in other parts of the world. This is from the World Health Organization, as always. There is one expression here that I just want to highlight, a one health approach. And one can take a very narrow perspective on the zoonosis day and our interactions with humans and animals, or we can also take a slightly wider perspective on
this special day and how we interpret this thing. And what is clear is that there are many lessons we can learn from this One Health approach. And this One Health shown very clearly here, interaction between humans and animals, the panimals that we look after us or we look after, and the environment. And putting all of this together, we can approach today's World Zoonosis Day with that emphasis on One Health. Now, if we look at it from an Ayurvedic perspective, this is very important, because wherever the prana shakti is flowing, then there is a approach, there is a way to use Ayurvedic principles on this. And I want to particularly highlight the wonderful work that is being done by the Department of Animal Husbandry and Dairy of the Government of India. It comes under the Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairy. They are one of the first teams in the world, I would say, to be very serious about this One Health project. And here shown on the page is the orientation and launch of the One Health pilot project in Uttarakhand. There are many such initiatives that are going on. And for India, this is very important that we take a slightly wider perspective on this whole area of the interaction between humans and animals. Clearly, one aspect is just the disease and where there can be diseases that jump over from one animal to the other. I will put all those links on our chat box here. But we look forward to listening from our speakers. Parulji, we are very, very fortunate. Whenever Parulji is here with us, we learn so much. So Pranamji, Parulji, very, very happy to have you here with us today. And my respects to Bishnuji, Agniotriji, Pranamji, and to everybody gathered here on this very special day. So with those few words, I pass the floor back to Pavanji. Pavanji, Namaskar. Thank you, sir. Thank you for exciting information. And this information is really, we are unaware about these diseases also. But one thing I can say, Ayurveda Jindabad, in there, that particularly words or pets market in Calcutta. Because wherever, whenever I have visited that pet market, all syrups of liver, Ayurvedic syrups of liver in small doses are being given to pets. So this is also very unique. Babanji, before I return the floor, I just want to interject here, Thodasha. Pune say, in our last few meetings, we have discussed about the initiative in Jamnagar at the new WHO Center for Global Center for Traditional Medicine. And my fear, as I discussed with Karthiyanji some time back, is that there is a great danger that this new initiative in Jamnagar will take a very narrow perspective on traditional medicine. Traditional medicine must be for all. Wherever there is prana shakti flowing, the traditional medicine goes. So number one is that we have not only human Ayurveda, but we also have Pashu Ayurveda and we have Vriksha Ayurveda. Does this come under the area of work that is going to be proposed by the WHO Center for Global Traditional Medicine? Dusri cheez ji. Hamari, the first time I heard about ek aushadhi called Sukshma Trifala, and this is a special formulation that comes from Pune, from Ayurved Rasashala, and possibly a creation of Mama Gokhale, who was the founding director of what is today the Institute for Postgraduate Research Training in Jamnagar, which is where also the place where the WHO center is. Now, this, I have seen Sukshma Trifala being used Sukshma Trifala being used very effectively in small animals, in dogs for infection, for treatment, for management. So there are many areas where we can learn from this
wherever the logic of Ayurveda, and in reverse also, how farm animals, large animals, small animals can be used to understand the principles of Ayurveda. Pavanji, I can see Jasab is here with us. I will leave it to you to decide how we go. It will be wonderful to hear a few words from Professor C.B. Jha joining us from Benares. Yeah, namaste, sir. Pranam ji. Sabhi logon ko pranam. आज का विषय बड़ा ही यूनिक है और जैसा कि कभी चर्चा में आया कि जो हमारे पेट एनिमल्स हैं तो एनिमल्स के बारे में आयुर्वेद में क्या कहा गया है, कितना कहा गया है, उनके डिजीज के बारे में क्या कितना, तो अलग से विषय ही वृक्ष आयुर्वेद, अश्व आयुर्वेद, हस्त आयुर्वेद, ऐसा करके सब सब्जेक्ट मटेरियल उपलब्ध हैं लोगों को जानने के लिए, पढ़ने के लिए। और जहाँ तक जो हमारे संसर्ग में जितने भी क्लोज कांटेक्ट में जो सारे एनिमल्स आए हैं, तो कुछ भारतीय परंपरा में जो वेस्टर्न इस समय की एक परंपरा कहें, ट्रेंड कहें, तो थोड़ा सा लगता है जैसे क्लोजनेस कुछ ज्यादा देखने को मिलता है। अब जैसे अरे हम किसी तरह से वी आर रनिंग अबव 70, तो छोटे थे, बच्चे थे तब से, मतलब पेट एनिमल के रूप में डॉग से ले करके और जो जो हमारे कृषि के लिए उपयोगी और खास करके मिल्क के लिए उपयोगी, तो गाय भैंस इस तरह की सारे एनिमल्स हुआ करते थे। और जो एक क्लोजनेस था, क्लोजनेस खास करके मैं देख रहा हूँ कि जब से ये एक तरह से ये जो डॉग्स को पालने का जो क्रम चला है, जिसको कि हम बिल्कुल अपने इतना क्लोज उसको लेकर के चलते हैं, तो इस तरह का सुश्रुत ने तो इन्फेक्शस डिजीज के लिए कहा है कि क्या कुष्ठम जरश्च शोषश्च नेत्राभिषण देवच और वो संक्रामंति नरन नराम, ऐसा करके। तो जितना क्लोज होगा तो आपस में डिजीज का भी आदान प्रदान उसमें होने की संभावना रहेगी। बहुत सारे डिजीज ऐसे हैं जो कि पेट एनिमल में हमारे रखरखाव के चलते, चाहे जैसे ट्यूबरक्लोसिस के बारे में कहा जाता है कि गायों में पर्टिकुलरली काफी अंश में देखा जाता था पहले, और जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में खास करके दूध के इस्तेमाल से, दूध को यूज करने से जो फैलता था, इस तरह के भी काफी उदाहरण थे। तो वो हम किस तरह से पेट एनिमल को रख रहे हैं और ट्रीट कर रहे हैं, और खास करके जो भी उनको ट्रीटमेंट की समय समय पर जो आवश्यकता है उसको किस तरह से फॉलो कर रहे हैं, तो इन चीजों को, तो हमसे कितना एनिमल में और एनिमल से कितना हम में, तो इस तरह के रोज कुछ न कुछ, जैसे स्वाइन फ्लू की बात है या और भी इस तरह के एनिमल से जो फैलने वाले डिजीज हैं, अभी ये जो कोरोना जिसका भी लोग चमगादड़ से बताते हैं कि वहीं से वो फैला है, चला है, तो जो भी हो मतलब इस तरह का, और खास करके जो डे है वो जूनोसिस डे ऐसा कहते हैं आज का, तो एनिमल के प्रति हमारा क्या एक कर्तव्य है उसके रखरखाव से लेकर। तो जो विद्वान वक्ता आज के हैं, ज्यादा समय न लेकर के उनको सुना जाए, और मैं इतना ही कर करके विराम लेता हूँ। धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद, आभार आपका। मैं अब आज की प्रथम वक्ता वैद्य पारुल जोशी जी को सादर आमंत्रित करता हूँ। आई वुड लाइक टू वेलकम वैद्य पारुल जी जोशी। ही रियली इंस्पिरेशन, यूनिक इंस्पिरेशन मैडम, यू आर ऑलवेज अवर इंस्पिरेशन, वेलकम। Thank you, sir. Thank you very much.
गुड इवनिंग एवरीबॉडी. पारुल जी प्रणाम. प्रणाम साहब. आपके यहाँ कोई पंखा या मशीन चल रही है? मेरे यहाँ कुछ नहीं है सर. इसमें आवाज में थोड़ा आ रहा है. नहीं मेरे यहाँ तो कुछ नहीं है. नहीं इट्स नॉट माय फॉर दिस ऑडियो. पारुल जी पवन जी जस्ट चेकिंग इसको थोड़ा देखें जी. थोड़ा आवाज आपकी आवाज नॉट वेरी क्लियर. हाँ हो गया जी. शाबाश. तो मैडम के वहां से ही आ रही है. अच्छा जी. अच्छा इसको कैसे करें जी पवन जी थोड़ा. मैडम काइंडली अनम्यूट योरसेल्फ. पारुल जी आप थोड़ा. हाँ सर अब आ रही है आवाज. हाँ जी आप बहुत कम है. पहले से बहुत कम है. ठीक है ठीक है. आपकी बहुत अच्छी आवाज आ रही है. थैंक यू सर. हाँ ठीक है सर तो शुरू करते हैं. ऑल द बेस्ट मैडम. थैंक यू सर. थैंक यू वेरी मच. आयुर्वेद में कई बार पूछा जाता है कि आयुर्वेद में क्या पशुजन्य बीमारियों की बात की गई है क्या? तो जिस तरह अभी झा साहब ने बताया और जिस तरह मदन साहब ने बताया पशु आयुर्वेद और वृक्ष आयुर्वेद, गो आयुर्वेद, अश्व आयुर्वेद, हस्ती आयुर्वेद ऐसे सब बातें बताई गई है, लेकिन उनका जो रेफरेंस है वो मेन संहिताओं में से लिया गया है या अथर्ववेद से लिया गया है? तो मेन रेफरेंस जो है वो तो हमें संहिता से ही मिल रहा है. ठीक है. तो जूनोटिक डिजीज को जो है वो डिजीजेस या इन्फेक्शंस दैट कैन बी ट्रांसमिटेड नेचुरली फ्रॉम वर्टिब्रेट एनिमल्स टू ह्यूमंस और फ्रॉम ह्यूमंस टू वर्टिब्रेट एनिमल्स जैसे जहाँ साहब ने बताया डिजीजेस आर एक्चुअली बेस्ड ऑन बैक्टीरियल, वायरल, पैरासिटिक, फंगल, रिकेट्सियल ऐसा सब बताया है. वायरस पे हम ज़्यादा जोर देने लगे हैं आजकल, लेकिन बैक्टीरिया, फंगस और प्रोटोजोआ को नज़रअंदाज करना नहीं चाहिए और हमारे संहिता ग्रंथों में भी इन्हीं के ऊपर ज़्यादा जोर दिया गया है. और ये जो पैथोजेंस है और पैथोजेनिक एजेंट्स है उसके बारे में सभी आचार्य सुश्रुत का तो जहाँ साहब ने उल्लेख कर दिया इसलिए वहाँ मैं ज़्यादा टच नहीं करूँगी, लेकिन हर संहिता के अंदर ये जूनोटिक डिजीज की बात कही गई है. आज ये समस्या क्यों खड़ी हुई? विश्व को जूनोटिक डे मनाना क्यों पड़ा? क्योंकि बिना समझे हम लोगों ने अपना पूरा आयोजन किया. जहाँ साहब बात कर रहे थे तब मैं भी अपने गांव के समय की बातें सोच रही थी कि गांव में जो हमारा घर है उसमें इस ओपन टू एयर वहाँ नीम का पेड़ भी है, बरगद का पेड़ भी है, पीपल का पेड़ भी है. उसके नीचे ही गौ बांधी जाती है, बैल बांधे जाते हैं और जो वेस्ट उनका उत्पन्न होता है उसका उपयोग हम हर जगह व्यवस्थित करते हैं. आज की परिस्थिति में ये बात नहीं है. मैं जब कोलवड़ा में थी तो मैं हर बार अपने जो सरपंच श्री है उनसे बात करती थी कि रमेश भैया ये आपके गांव में इतने सारे जो गोबर के ह्यूज ढक अपने लगा रखे हैं उससे तो काफ़ी रोग पड़ेंगे, गंदगी भी बढ़ रही है. बोले नहीं वो हम इकट्ठा करेंगे और फिर उसको बेचेंगे तो आमदनी होगी. पहले उस गोबर का उपयोग आमदनी के लिए नहीं होता था, स्वास्थ्य रक्षा के लिए होता था. घर के अंदर लगाया जाता था गोबर, जहाँ पे ये पशु को बांधे हैं वहाँ पे लगाया जाता था, फिर जब ज़रूरत होती थी तो खेतों में डाला जाता था. इट वॉज मैनेज्ड, एवरीथिंग वॉज मैनेज्ड परफेक्टली. संयुक्त परिवार था तो एक दूसरे को मदद भी होती थी. और आप मानेंगे नहीं लेकिन सांप बिच्छू के साथ ही रहना होता था,
क्योंकि जहाँ काउडंग है वहाँ बिच्छू को रहना बहुत पसंद होता है, और जहाँ पे ये बिच्छू और रैट यानी चूहा या छछुंदर दोनों रहते हैं वहाँ उनका सांप भी आएगा, सांप के लिए वहाँ मोर भी आएगा, तो पूरी इकोसिस्टम बन जाती थी और वो इकोसिस्टम जीवो जीवस्य जीवनम चलता था। और इसमें पानी भी जो था गांव का उसका भी मैनेजमेंट ढंग से किया जाता था। जिस तालाब से पशु पानी पीते थे उसी तालाब से मनुष्य भी पानी पीता था, और हमें ऐसा कहा जाता था कि हम लोग अनसिविलाइज्ड है और हमें आता नहीं है पशु के साथ रह के, हम लोग उनका पानी पीते हैं तो हम पशु जैसे हो गए हैं। साहब आप मानेंगे नहीं, 3 दिन पहले एक पक्षी का जो व्यापार करते हैं इंटरनेशनल फलक पे, वो भाई के साथ मिलना हुआ, काफ़ी बातें हुई। उन्होंने एक बड़ा रोचक किस्सा बताया। उन्होंने कहा कि जब घर में शादी होती है और नववधु आती है तो घर में जो सास है वो पक्षी के लिए पानी रखती है बड़े बर्तन में। वो सारा दिन सब पक्षी आके उसमें पानी पीते हैं और रात में वो सास है वो पानी लेके उसको मटके में डाल देती है, दूसरे दिन उसको उबालती है और दूसरे मटके में डालती है। ये क्रम तब तक चलता रहता है जब तक वो जो नई नवेली बहू है उसके यहाँ बच्चा हो जाता है, तब पूरा मटके भरे रहते हैं इस पानी से। तो उन्होंने मुझे पूछा, आपको पता है ऐसा कहीं सुना है? ऐसा कहीं सुना है? मैंने कहा मैंने सुना नहीं है, लेकिन आप आके बताइए। तो उन्होंने बोला ये इसलिए करते थे ताकि वो जो पक्षी है जो बर्ड्स है उनकी लैंग्वेज जो आने वाला बच्चा है उसके समझ में आती थी, और इसलिए जो हमारे पूर्व पुरुष थे वे लोग बर्ड्स की भाषा समझ पाते थे। और फिर मुझे याद आया कि मेरी दादी भी ऐसा बोला करती थी कि जो प्रेग्नेंट महिला है उसको ये पानी पिलाने से वो बर्ड्स की भाषा समझ सकती है। तो क्या उस वक्त ज़ूनोटिक डिजीज नहीं होते होंगे? पारुल जी एक मिनट, आपके माइक्रोफोन से फिर भी आ रहा है जी वो आवाज़, थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन। पवन जी विल बी एबल टू हेल्प यू, यानी कहाँ से थोड़ा सा स्टैटिक जैसा आ रहा है जी। ग्राउंड में या तो कोई फैन है जिसकी हवा आ रही है? नहीं सर, मेरा कॉम्पैक्ट रूम है, रूम कॉम्पैक्ट है मेरा। अजीब सी आवाज आ रही है मैडम। हाँ जी, मैं पारुल जी, आर यू यूजिंग अ माइक्रोफोन या आपके कुछ स्टैटिक? हेडफोन है मेरे पास, हेडफोन है। हेडफोन, बिना हेडफोन हो सकते हैं जी? आई थिंक दिस हेडफोन माइट बी द प्रॉब्लम जी। लेट्स ट्राई, अब सुनाई देता है? बिना हेडफोन ट्राई करना जी। आपको सुनाई दे रहा है सर? हेडफोन निकाल दिए मैंने। हाँ बिल्कुल सुनाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है, लेकिन मुझे बिल्कुल सुनाई नहीं दे रहा। अच्छा, हाउ डू आई कन्वे? ठीक है, अगर आपको सुनाई दे रहा है तो मैं आगे बढ़ती हूँ। चलो हम लोगों को सुनाई दे रहा है, आवाज अभी भी आ रही है, आप हेडफोन लगा लीजिए। हाँ सर, आवाज तो अभी भी आ रही है, आप हेडफोन लगा सकते। आगे बढ़ते हैं। ये ज़ूनोटिक डिजीज जो है उनमें वेक्टर बोर्न डिजीज, एयर बोर्न डिजीज, वाटर बोर्न डिजीज, और उनका जो है वो प्रॉक्सिमिटी के साथ संबंध है। मैंने जो बात अभी करी उसमें प्रॉक्सिमिटी थी, देवर फैमिली मेंबर्स एंड दे नेवर पास्ड ऑन डिजीजेस। अगर होते भी होंगे तो शायद उतनी मात्रा में नहीं होते होंगे कि उनकी ये ली जाए, संज्ञा ली जाए। ये फूड बोर्न डिजीज है, उसमें मुझे ज़्यादा दिलचस्पी है। फूड बोर्न डिजीज जो है वो आजकल बहुत बड़ा है, क्योंकि उसमें जो आयुर्वेद संबंधित बातें हैं उनका सरेआम उल्लंघन होता है। आयुर्वेद में बताया है कि अगर
या क्योंकि पिक्चर जो है वो टर्की का है, तो अगर किसी पक्षी का, बर्ड का लेना है आपको मटन, तो वो कैसा होना चाहिए, किस उम्र का होना चाहिए, तो मेल होना चाहिए, फीमेल होना चाहिए, उसके कौन से पार्ट का यूज करना चाहिए, वो सबका आधार जो है वो किसको ये खाना है मीट, इसके ऊपर है। और ये जो जी कट गया, अपॉलोजीज, पारुल जी का कनेक्शन, देयर वाज अ प्रॉब्लम समवेयर, अपॉलोजीज फॉर दिस, पारुल जीज नेटवर्क हैज सम डिफिकल्टी, देयर वाज अ लॉट ऑफ बैकग्राउंड नॉइज एंड नाउ वी हैव लॉस्ट पारुल जी कंप्लीटली। पारुल जी नमस्कार, पारुल जी नमस्कार, अपॉलोजीज, पारुल जी इज ट्राइंग टू कनेक्ट विद आवर कनेक्ट टू द प्लेटफॉर्म, लेट अस सी इफ वी आर सक्सेसफुल एंड वी कैन, टू थिंग्स, वन अपॉलोजीज फॉर द डिस्ट्रैक्टिंग नॉइस ऑन पारुल जीज सिस्टम एंड सेकेंडली वी हैव जस्ट लॉस्ट पारुल जी, यू आर कनेक्टेड, काइंडली अनम्यूट योरसेल्फ। वैद्य पारुल जी, यस, हेलो, एम आई ऑडिबल सर? हाँ जी, हाँ जी सर, तो आगे चलते हैं। अब आवाज आ रही है? हाँ जी, अभी भी आ रहा आवाज, कोई नहीं जी, लेट अस कंटिन्यू, पता नहीं, इज इट क्लियर, इज माय वॉइस क्लियर? Your voice is clear, but there is a background noise. But let us continue, madam. There is a background noise. पता नहीं कैसे आज, क्योंकि previously we had very clear reception from you, but today there is a static. आज हमारे यहाँ बादल है, बादल है। अच्छा जी। और heavy downpour की ये हवामान ने सूचना दी है कि heavy downpour होगा। मैम आपको किसी और रूम में तो नहीं फैन वगैरह चल रहा है, फैन या कोई भी डिवाइस जिसने, वहाँ तो आपको बाकायदा सभी आवाज आएंगी, दूसरी रूम में तो नहीं, आपकी आवाज तो बड़ी क्लियर आ रही है, बट देयर इज अ एडेड साउंड, एकदम एडिशनल साउंड आ रही है, और जो कंटिन्यूस है जैसे कहीं ब्लोइंग हो रही है, कुछ फोर लगातार कोई कंटिन्यूस, कोई मोटर रोटेट कर रहा है या फैन बस चल रहा है, ऐसा लग रहा है। ठीक है सर, मुझे आपकी आवाज सुनाई नहीं देती, हम लोग आगे चलते हैं। जी जी, आप सुनाइए, आपकी आवाज आ रही है। टिक-बोर्न डिजीज जो है उसमें पशु और पक्षी का कौन सा पार्ट लेना चाहिए, पशु पक्षी की उम्र क्या होनी चाहिए, क्या उनका बच्चा होना चाहिए कि उसके पहले लेना चाहिए, बाद में लेना चाहिए, ये सब बातें बताई गई है। और ये जो है वो संहिता काल में बताई गई है, मध्य काल में नहीं बताई गई है, यानी हमारे यहाँ पे ये सब बातें जो थी वो पहले से ही पता थी और उसका इस्तेमाल हो रहा था, बहुजन हिता है, बहुजन स्वास्थ्य है। फिर ये जो इन्होंने बताया है, हाउ ह्यूमंस ट्रांसमिट जूनोटिक डिजीज टू एनिमल्स, तो अगर ह्यूमंस में मम्स है तो डॉग में भी हो सकता है, ह्यूमंस का हेपेटाइटिस जो है वो नॉन ह्यूमन प्रीमेट्स में भी हो सकता है, वैसे डिफ्थेरिया ये सब जो है वो डिजीजेस ह्यूमन से एनिमल्स में होते हैं। ये देखिए सब, इनका बाइटिंग वेक्टर्स जो है उसमें दो प्रकार के हैं, एक बाइटिंग वेक्टर्स है, दूसरा कैरियर वेक्टर्स है। बाइटिंग वेक्टर्स जो है वो काटते हैं और वो के संपर्क में आने से ओपन द्वारा तुरंत ही अपने जो माइक्रोब्स है उनको बॉडी में पहुंचा देते हैं।
सर मेरे हाथ में अष्टांग हृदय है और उसमें उत्तर तंत्र में अध्याय 38 में उन्होंने शुरुआत करी है अथा तो मूषिक अलर्क विष प्रतिषेधम व्याख्या श्याम और उसमें उनके जो लक्षण हैं मूषक का मूषक विष का वो असाध्य मूषक विष कौन सा है वैसे कुत्ता अलर्क विष जो है वो कुत्ते से आता है वो कुत्ता है जो जिसके द्वारा काटे जाने पे मनुष्य को समस्या होगी उस कुत्ते का लक्षण बताया गया है उस कुत्ते के काटने के उपरांत मनुष्य में जो सिम्टम्स उत्पन्न होते हैं उनको समझकर ये कुत्ते का काटा हुआ और व्यक्ति जो है उसको अलर्क विष उत्पन्न हुआ है तो उसकी इस तरह से ट्रीटमेंट की जाए उसी तरह हमें ज़्यादा आगे दूसरे भी बताए हैं सर्प का भी बताया है जलों का भी बताया है हाँ सर आप कुछ बोले हेलो हाँ सर तो ये जो आप कंटिन्यू करिए पीछे कोई नहीं कुछ कह रहे हैं आप कंटिन्यू हाँ मैं हाँ ठीक है तो ये जो वेक्टर्स है उनकी बाइट्स से हमें जो विष उत्पन्न होते हैं विष लक्षण उत्पन्न होते हैं उनका निवारण करना चाहिए लेकिन ये जो बाइटिंग वेक्टर्स है वो हमें काटे ही नहीं उसके लिए हम क्या कर सकते हैं तो साहब आज जो मैंने अपलोड किया अपना आर्टिकल राजी का राई बोलते हम लोग उसका हम लोग नित्य सेवन करते हैं तो हमारे बदन से एक टिपिकल स्मेल आती है और उस स्मेल की वजह से मॉस्किटो हमारे आसपास आते ही नहीं है और आते ही नहीं है तो कटेंगे कैसे और अगर मॉस्किटो नहीं आते हैं तो टिक और फ्लाई फ्ली भी नहीं आएंगे और माइट के लिए जो है वो गद्दे जो है जो आस्तरण है उसमें हम लोग स्वच्छता रखते थे और वो स्वच्छता इस तरह थी कि उसको बार बार धूप दिया करते थे ताकि माइट जो है वो वहाँ पे धूप में मर जाए दूसरी बात ये थी कि एक का बिस्तर दूसरा इस्तेमाल नहीं करेगा दिन में जो चद्दर बिछाई गई है उसका रात में उपयोग नहीं होता है रात में जो चद्दर बिछाई जाती है उसको दिन में निकाल दिया जाता है ये जो है वो हमारी पद्धति थी उसकी वजह से माइट और टिक जो है वो टिकते ही नहीं थे अब जो एनिमल टिक है वो एनिमल पे लगता है लेकिन एनिमल्स को हम कड़वी नीम के पत्ते जो है उनका क्वात बना के उसे स्नान करवाते हैं वो खाटी छाछ जो हम लोग बोलते हैं छच्छी का उससे हम लोग स्नान करवाते हैं तो उनकी जो रुए हैं वो तो अच्छे होते ही हैं लेकिन वो टिक है वो वहाँ पे टिक नहीं सकती वो मर जाती है या उसको छोड़ के चली जाती है तो ये जो हम लोग उपयोग करते थे उसकी वजह से हमें ये बाइटिंग वेक्टर्स का कोई डर नहीं था एक कैरियर वेक्टर्स जो है हाउस फ्लाई और कॉकरोच दोनों जो है वो गंदगी में ही आते हैं कॉकरोच को है वो ज़्यादा करके हमारे जो यूरिन और स्टूल है उनसे ज़्यादा एफिनिटी है तो वो मार्ग से ज़्यादा आते हैं मैं जब ये स्लाइड्स बना रही थी तब ये सोच रही थी कि पहले तो ओपन ड्रेनेज थी और इतने कॉकरोच नहीं थे तो हम कहाँ पे गलती कर गए कि इतने सारे कॉकरोच हमारे गटर सुवेज सिस्टम जो है उसमें आ गए कहीं ना कहीं कुछ गलती है तो एक जगह पे बताया गया है कि हमारा स्टूल जो पास होता है वो निराम होना चाहिए अगर स्टूल निराम है तो ये जो वेक्टर्स है वे वहाँ पे जाएंगे ही नहीं क्योंकि उनको वहाँ से पोषण मिलता नहीं है स्टूल के जरिए इन लोगों को खाद मिलता है वो खाद उनको मिलेगा ही नहीं तो ये हम पूर्व में ध्यान रखते थे कि जो भी खाया जाए वो पचे और पचने के उपरांत ही वो पास आउट हो ये दूसरी बात गवर्नमेंट प्रोग्राम्स जो है NVBDCP उसमें आप देखिए कि उन्होंने मेन जो डिजीज़ है उनको कवर कर लिए हैं और दे आर वर्किंग ऑन इट 136 करोड़ की आबादी है
उसमें काफ़ी सारे तो जब जैसे साहब ने बताया कि वेरी अनकोऑपरेटिव पीपल है, और कुछ अहम का भी सवाल है, ईगो का भी सवाल है, हम क्यों करें, तो इसमें गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल नहीं रहती है। ये व्यक्ति को खुद को समझना है कि खुद को कैसे स्वस्थ रहना है। सब ये इसमें मुझे जो है वो स्क्रीन मुझे ठीक से दिखाई नहीं दे रहा, आई एम नॉट एबल टू शेयर। आपको दिख रहा है सर? नहीं जी, करके आप जी। तो इसमें जो बताए हैं वेक्टर बोन डिजीजेस, आप देख सकते हैं कि दिस डिजीजेस आर कैरिड एंड दीज आर द डिजीजेस विच आर कॉज्ड, और ये जो डिजीजेस है सभी के लिए आज कहीं ना कहीं किसी किसी डिजीजेस के लिए तो वैक्सीन्स भी बन चुके हैं, और उनके लिए कुछ केमिकल्स भी बन चुके हैं। वो केमिकल्स जिनका उपयोग करने से पानी भी प्रदूषित होता है, जमीन भी प्रदूषित होती है, और मनुष्य के अंदर जो दूसरे व्याधि भी उत्पन्न होते हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है उसको कैसे हम दूर कर सकते, वो मैंने बोलने की कोशिश की। ये मेन थीम है स्मॉल बाइट बिग थ्रेट, और ये थ्रेट्स की बातें सुश्रुत ने भी करी है। मेरी ये स्लाइड जो है मुझे बहुत पसंद आई साहब। इसके अंदर आप देखिए, उन्होंने स्पष्ट बताया है कि इंडस्ट्रियल एग्रीकल्चरल केमिकल पोल्यूशन, फिर उन्होंने बताया क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट वेरिएबिलिटी, उससे एटमॉस्फेरिक कंपोजिशन में बदलाव आया उसकी वजह से, और एडिशन हुआ है लैंड यूज, वाटर स्टोरेज एंड इरिगेशन, तीनों में फ़र्क आया है। अब जहाँ पे फार्म्स थे वहाँ पे बिल्डिंग्स बनाए हैं। पानी स्टोर हम लोग सीमेंट की या प्लास्टिक की इसमें टंकी में करते हैं, और इरिगेशन जो है वो ज़्यादा करके हम या सीमेंट के ज़रिए या लेड पाइप के ज़रिए या प्लास्टिक के पाइप के ज़रिए करते हैं। तो पुराने ज़माने में क्या था, जहाँ पे फार्म था वहाँ पे फार्म ही रहता था, वाटर स्टोरेज था वो नेचुरल या क्या बोलते तालाब था या नदी थी या झरना था, ऐसा कुछ ना कुछ प्योर वाटर का स्रोत गांव में रहा करता था। फिर इसमें बदलाव क्यों आया, क्योंकि हमने अपनी बस्ती जो है बहुत ज़्यादा बढ़ा दी। जिस तरह एक मनुष्य के सामने मिनिमम 6 लैक्टेटिंग मैमल्स होने चाहिए, तो ही हमारी जो मिल्क की जितना हमें चाहिए प्रोडक्ट वो मिल पाएगा। उसी तरह एक मनुष्य के सामने कम से कम 15 पेड़ हो तो पूरा एटमॉस्फेयर बना रहेगा। आज ऐसा है शायद मुझे पता नहीं है, शायद 10 या 15 मनुष्य के सामने एक पेड़ है। तो पूरा इको हम लोगों ने बदल के रखा है, और उसकी वजह से भी ये एटमॉस्फेरिक कंपोजिशन में बदलाव आया और क्लाइमेट में वेरिएबिलिटी आई। अर्बेनाइजेशन के साथ पॉवर्टी नहीं है, पॉवर्टी अर्बेनाइजेशन को बढ़ाती है, और उसकी वजह से हमारा जो वेल्थ स्टेटस होना चाहिए उसमें बदलाव आता है। अब ये काफ़ी यानी इसके ऊपर काफ़ी चर्चा हो चुकी है, मैं जिन जिन ग्रुप से जुड़ी हूँ इन ग्रुप्स में ये चर्चा हुई है कि आर अर्बेनाइजेशन एंड पॉवर्टी लिंक्ड। तो निष्कर्ष ये निकलता था, यस पॉवर्टी एंड अर्बनाइजेशन आर लिंक्ड। मनुष्य गांव में है, गांव में उसको कुछ मिल नहीं रहा है, वो काम मिलेगा, मेरे पास पैसे आएंगे, मैं शहर में जाऊंगा तो शहर में कुछ ना कुछ काम मुझे मिल जाएगा, और उसके लिए वो गांव छोड़ के शहर में आता है, और शहर में आके जैसे फंस जाते हैं। उसके ऊपर तो अपने चार्ली चैपलिन ने भी फिल्म बना दी, और अपने राज कपूर साहब ने भी फिल्म बना दी। अर्बनाइजेशन का प्रॉब्लम जो है वो एक विष चक्र है, उसको तोड़ना बहुत ज़रूरी है, तो ये वेक्टर बोन डिजीज़ को हम कुछ कर कम कर पाएंगे। ये इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है और एग्रीकल्चर में हम केमिकल्स लाए हैं, तो गोबर जो है वो पर्याप्त नहीं है, गोबर पूर्ण खाद नहीं है, तो क्या करना चाहिए।
सर मैंने अपने ही गार्डन में इसका उपयोग किया। जो पत्ते झड़ते हैं उनको मैं साफ नहीं करती, वैसे ही रहने देती हूँ। और नीचे आप देखिए अर्थवर्म्स चाहिए उतने बनते हैं, और मुझे कोई फर्टिलाइज़र का उपयोग नहीं करना पड़ रहा है, और सब जो है प्लांट्स अच्छी तरह बड़े हो रहे हैं। सो वो प्लांट्स के पत्ते हैं, प्लांट्स का जो वेस्ट प्रोडक्ट है, हमारा जो किचन वेस्ट प्रोडक्ट है, उन सबको मिला के हम लोग अपना एग्रीकल्चर ठीक से करते थे। और ये जो खाद है द काउडंग, उसका सबका सम्मिलन करके हम उपयोग करें तो कुछ अच्छा हो सकता है। लेकिन जैसे मदन साहब ने बताया कि वृक्षायुर्वेद बताया है, तो वृक्षायुर्वेद के अंदर दो ऐसे योग बताए हैं जो अनुभूत योग है। उनमें मटन भी डालने को बताया है, उनमें मच्छी का पानी भी डालने को बताया है, और एक उसी में ये जो दो योग है उसके अंदर ही उन्होंने बताया है कि आप अगर डिकम्पोज होने दो, ये जो रसोई का जो वेस्ट है उसको आप डिकम्पोज होने दो, और वो डिकम्पोज्ड चीज़ को आप अगर डालो तो वो बढ़िया खाद है। और मैंने अपने जो जामुन का पेड़ है उसके अंदर हम लोगों ने ट्राई किया, उसमें वाइट एंड्स लगे थे, पूरा जामुन हमारा सड़ गया था और मरने के कदार पे आके खड़ा रह गया था। वो जो लोग जिन एक्सपर्ट्स को बताया, सब ने बोला इसको कटवा दो, ये तो चला जाएगा। 15 ईयर्स हो गए साहब ये रसोई के कचड़े से, मेरा जामुन खड़ा है, बड़ा भी है, नए पन्ने भी निकालता है हर साल, और हर सीजन में जामुन भी देता है। तो ये केमिकल्स आर एक्चुअली नॉट नीडेड, हमको इसका मैनेजमेंट करना चाहिए और समझ के करना चाहिए। ट्रेड एंड ह्यूमन मूवमेंट्स कॉज मल्टीपल डैमेजेस, और ये जो डैमेजेस होते हैं वो काफ़ी दिक्कत के बाद रिवर्स हो पाते हैं। तो इन्वेजिव वेक्टर्स और पैथोजेंस को हम लोग बदनाम करने के बजाय ये सब रास्ता अगर निकाले तो काफ़ी अच्छी तरह से हम ह्यूमैनिटी के तरह हम साथ में रह पाएंगे। एयरबोर्न डिजीज़ जो है दे स्प्रेड फ्रॉम पीपल टू पीपल, और सेम वे फ्रॉम ह्यूमन बीइंग टू एनिमल एंड फ्रॉम एनिमल टू ह्यूमन बीइंग। तो ये कैसे होता है, जैसे हम लोगों ने बोला कि डॉग है, कैट है, उनको अपने पेट बनाए हैं, तो सीधी बात है आप गोद में बिठाएंगे, उसको उठा के घूमेंगे, क्योंकि आपको बच्चा जैसा लगता है, घर का बच्चा जो है वैसा आपको लगता है। तो उसके सांस और अपने सांस दोनों जो है वो एक दूसरे को इन्फेक्शंस दे पाएंगे। यहाँ पे यही बताया है कि साइनस कंजेशन, सो थ्रोट, लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, कफिंग, स्नीजिंग, ये सब जो है वो एयरबोर्न ट्रांसमिशन करता है। अगर आपने बराबर देखा हो तो जी, इस वक्त जैसे सीज़न है वैसी अगर डैम्प सीज़न हो तो ये कैट्स और डॉग्स, इवन हॉर्सेस एंड काउज, दे ऑल्सो स्नीज, और उनको भी वॉमिट होती है, वे भी खाना नहीं खाते हैं, सो वे कहीं ना कहीं इन्फेक्टेड है, तो उनका इन्फेक्शन आता है। तो ये समझ ले, वे जब खाना छोड़ दे या हमसे दूर रहे तो समझ लेना चाहिए कि उनको कहीं ना कहीं कुछ इन्फेक्शन हुआ है, तो उनको अकेले छोड़ देना चाहिए। दैट इज़ अ प्रिवेंटिव आस्पेक्ट। साहब एक छोटा कॉलम मैंने बनाया है वायरल डिजीज, बैक्टीरियल डिजीज और फंगल डिजीज। ये फंगल डिजीज जो है वो पता नहीं कैसे हम सबके ध्यान से बाहर रहते हैं, और ये फंगल डिजीज जो है वो ऐसे डिजीज है जिनके सुश्रुत चिंतित रहते थे, क्योंकि फंगस जो है वो उसका ये नेचुरल टेंडेंसी है कि एक बार वो लग गई तो छोड़ेगी नहीं। इसमें आप देखिए सब डिजीज, ऑर्गेनिज्म, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, और कौन से हेल्थ केयर वर्कर को उनसे खतरा है, तो आप देखिए सभी के अंदर जो है, सभी मेडिकल पर्सनल को कहीं ना कहीं इन्फेक्शन लगता ही है। और हमारे यहाँ बताया गया है कि कोई भी इन्फेक्शन हो तो पहला जो लक्षण हमें मिलेगा वो है ज्वर। ज्वर की वजह से हम सतर्क हो जाए कि ये पूर्व रूप है, और हम अगर ज्वर की प्रारंभिक चिकित्सा है ज्वरावधा उल्लंघनम प्रोक्तम,
तो लंगन के अंदर चले जाएं, लघु अन्न का सेवन करें, तो हम इस इन्फेक्शन को आगे बढ़ने से रोक सकते हैं। इसमें सब देखिए तीन सर्कल्स है, एक सर्कल जो है वो ओपन एयर, दूसरा जो है बैक्टीरिया ग्रोइंग इंडोर, तीसरा जो है ह्यूमन एसोसिएटेड बैक्टीरिया। अब ओपन एयर की बात तो सब करते हैं, लेकिन बैक्टीरिया ग्रोइंग इंडोर का क्या? सब मेरे यहाँ पे 15 साल से एक भी स्टूडेंट नहीं था, हम स्टाफ मेंबर्स ही थे और हॉस्पिटल में पेशेंट्स उनके रिलेटिव्स थे। तो हर बार जो मेरी मैट्रन थी वो आती थी और बोलती थी कि ये देखिए ये स्वीपर ढंग से काम नहीं करते हैं, ये टॉयलेट से बास आती रहती है, शी यूज्ड टू मंबल। अब मैं कॉलेज में देखती हूँ कि कॉलेज के टॉयलेट्स जो है वो क्योंकि ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं तो वहीं से भी बास आने लगी। बास आने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं कोई पुट्रीफाइड हो रहा है, बैक्टीरिया जो है वो अपना इन्फेक्शन बढ़ा रहे हैं, ये बैक्टीरिया की वजह से आने वाली स्मेल है। और मैं कई बार सोचती हूँ कि हड़प्पा और ये जो संस्कृतियाँ थी उनमें आप देखिए उनकी जो ब्रिक्स है वो ब्रिक्स के ऊपर कहीं पे भी फंगस नहीं है, लेकिन हमारे टॉयलेट में अगर आपने 3 दिन सफाई नहीं करी तो 4th दिन आपका कलर चेंज देखने को मिलेगा। तो ये कैसा हो रहा है, वहाँ नहीं हो रहा था और अब हो रहा है? जैनाचार्य जब मुनि बनते हैं तो वे लोग अपने जो यूरिन है उसको खुले में छोड़ते हैं टू प्रूव, एक्चुअली नहीं करना चाहिए लेकिन वे लोग छोड़ते हैं, क्यों? टू प्रूव दैट आई एम हेल्दी, आई एम नॉट सफरिंग फ्रॉम एनी डिजीज, सी माई यूरिन इज द प्रूफ आई एम नॉट सफरिंग फ्रॉम एनी डिजीज। तो ये जो है वो अपने को अपनाने की ज़रूरत मुझे लग रही है कि मेरे गुरुजी जो मुरराज भाई वैद्य थे वे हमें जब स्वस्थ व्रत सिखाते थे तो हमें बोलते थे प्रातः में कड़क देखने के बदले अगर हम मलमूत्र देखने का शुरू करना सीख जाए तो काफ़ी सारे व्याधि जो है वो हमारे पास आएंगे ही नहीं। इसमें देखिए स्टॉप क्या स्टॉप करेंगे, क्लीन हैंड्स फ्रिक्वेंटली जो हम कोविड से सीखे हैं, पहले तो नहीं था, फिर टेस्ट करें, N5 पहने, डोर टू डोर जो है वो उसका ध्यान रखें क्योंकि कोई व्याधि तो नहीं है घर में। कोविड सिखाए और हम सीखे ये तो बहुत गलत बात है। वाटर बोर्न डिजीज, सर ये सब डिजीज तो सभी को पता है, मैंने यहाँ पे 3 रखे हैं, एक वाटर ड्रॉप है, दूसरा पानी का ग्लास है, तीसरा हथेली में पानी आ रहा है। तीनों में आप देखिए इट्स कंटेमिनेटेड, यहाँ पे महिला जो पानी निकाल रही है दोनों जगह पे पानी जो है वो दिख रहा है कि इट इज़ कंटेमिनेटेड, लेकिन उनके पास इसके सेवन के अलावा कोई रास्ता भी नहीं है। तो क्या आरओ प्लांट उनके वहाँ भी लगवा दे? हमें पता है आरओ प्लांट हैज़ इट्स ओन प्रॉब्लम्स, लेकिन ये जो 2 वनस्पतियाँ हैं, एक लोटस और दूसरा जो है स्ट्रिक्नस पोटेटोरम जिसको हम निर्मली बीज बोलते हैं, उसका सेवन हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा होता था। किसी भी जल स्रोत में कमल बिल्कुल उगाए जाते थे और हम देखें तो हमारे हर देवी देवता के हाथ में कमल होता ही है। इट्स नॉट ओनली अ साइन ऑफ प्योरिटी, इट्स नॉट ओनली अ साइन ऑफ ब्लिस और महालक्ष्मी, इट्स ए साइन दैट देयर इज प्योरिटी देयर। वो गंदे पानी में उगेगा और पानी को शुद्ध करेगा। तो कमल जहाँ पे खिले हैं उस तालाब की जलों का निर्विष होने की संभावना है, ऐसा सुश्रुत कहते हैं, क्योंकि वो जो पानी है वो कंटेमिनेटेड नहीं है तो वहाँ पे सविष जलों का आने की संभावना नहीं है। देखिए ये इसमें कैसा Sorry again, we have lost Parul ji. Looks like
there was a problem with Paruji's system somewhere. We will wait for a few minutes or a few seconds or a few minutes just to see if Paruji can reconnect. There are many related areas. Paruji ki presentation mein, there are some very important concepts of this interconnection between environment and human health and animal health. And there are many traditional systems where our close association anywhere, for instance, anywhere in the north of India or in the western part of India, if you go, you will see farm animals and animals in front of the house living in very, very close proximity to human life. How have these, despite the very long period of connection between humans and animals, somehow, yes, there are problems, there have been problems, but we don't see it to a level of criticality like what we see today. So there are many reasons and many unknowns in our understanding of this interaction between humans, plants, environment, animals. In the chat box, for those who are here on the Zoom platform, I have put one reference here: inter-kingdom transfer of acne-causing Propionibacterium from humans to grapevines. Now, this is a very important paper. Pavanji, can I share my screen? While we wait for Parulji, I will take the liberty of just showing one paper where we know about acne-causing bacteria. And this is an acne-causing agent, the Propionibacterium. How this has gone from humans to grapevines. And it says it's the first example of horizontal inter-kingdom transfer of a human opportunistic pathogen to a crop plant, the domesticated grapevine. There are other areas about highlighting this interconnection. This is from the CDC, the One Health page, which is what Parulji was talking about, the intimate connection between human, animal, and environment health and their kind of linkages. Agnihotriji very correctly in the introduction pointed us to this link, Jasab connector showed us about this link. And shown here is an image of a natural kind of affinity between humans and animals. And as Parulji says, you know, animals also are breathing, they are also sneezing, etc. So here is, in this example, there is an image of a little girl who's holding a piglet. These are the kind of areas where we feel that there is a need to learn a little more on what these interactions are. So I've shown you inter-kingdom interaction between human skin bacteria and grapevine. There may be many other such interactions that are there. There are many bacteria that live on the surface of leaves of almost every plant species. And some of these bacteria, when you live in areas where there is a lot of greenery, they can be health promoting because you inhale some of these bacteria and they can activate the immune system in the human body. Parulji is back. Parulji Pranam. We just... Yes, sir. Haanji, haanji. Am I audible, Parulji? Sir? Haanji. Am I audible, sir? Audible. Please continue. ठीक है सर तो ये Parulji, जो इसको थोड़ा प्रेजेंटेशन मोड में अगर करो तो आपकी इतनी बढ़िया स्लाइड्स है ये थोड़ा फुल तो मैंने नहीं देखा तो पछी ये पीछे चार बटन है जी आपकी स्क्रीन में स्क्रीन के पीछे उसमें एक प्रेजेंटेशन मोड है चौथी फोर्थ हाँ जी आ गया जी था नमस्कार थैंक यू ये केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है उन्होंने
पर्यावरण और वन मंत्रालय के साथ मिलकर ये जो परिस्थिति है उसको दूर करने की कोशिश की है। और ये जो बताया गया है कि वेलकम ड्रिंक्स ना दे, वार्म वाटर पिए, उबला हुआ पानी पिए, ये सब जो बातें बताई है, क्लोरिनेटेड वाटर पिए, लेकिन हमारे यहाँ पे चतुर्मास में उबला हुआ पानी ही पिया जाता था। उसमें 1/4 उबला हुआ, 1/16 उबला हुआ, 1/8 उबला हुआ, जिस व्यक्ति की जैसी प्रकृति है उसके मुताबिक उबला हुआ पानी ही उनको दिया जाता था। तो ये हमारे यहाँ पे पूरी ये बात ही थी कि ये ऐसे ही होता है। और जाहिर जगह पे, यानी जैसे तालाब में बताया है कि बच्चा टॉयलेट कर रहा है, वैसा हमारे यहाँ नहीं था। दिस हैज़ कम पोस्ट इंडिपेंडेंस, ये पहले नहीं था, इसलिए ये जो पिक्चर है वो गलत है। मैंने उसको अलग कर रखा है, एक्चुअली मैंने उसके ऊपर ये डाल रखा है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का लगाया है। एक्चुअली ये सीन जो है वो पोस्ट इंडिपेंडेंस का है, पहले ऐसा नहीं था। अगर कोई ऐसे कंटेमिनेट करता है तो उसको दंडित किया जाता था और गांव से बाहर रखा जाता था कि आप मानसिक रुग्ण है, आपको पता नहीं है आप जल को प्रदूषित कर रहे हैं, ऐसा करके उनको अलग रखा जाता था, ही वॉज पनिश्ड। ये सब देखिए गवर्नमेंट स्कीम्स है जो ये जो प्रॉब्लम है जूनोसिस का उसको हैंडल करने के लिए बनाई गई है, और दे आर ट्राइंग द लेवल बेस्ट टू फंक्शन प्रॉपरली। ये जो है इलनेसेस कॉज्ड बाय फूड कंटेमिनेटेड विद बैक्टीरिया एट्सेट्रा लीड्स टू फूड पॉइजनिंग। फूड पॉइजनिंग जो है उसके सिम्टम्स क्रैम्पिंग, नोजिया, वॉमिटिंग, डायरिया, ये जो फूड पॉइजनिंग है वो होने के लिए पहली बात बना हुआ फूड पड़ा रहना चाहिए। आयुर्वेद में तो स्पष्ट आदेश है उष्णम अशनिया, उष्णम मतलब ताज़ा बना हुआ, सुबह का बना सुबह खाना है, शाम का शाम को खाना है, और रात में तो खाना बिल्कुल खाना ही नहीं है। तो ये जो फूड पॉइजनिंग का प्रॉब्लम है वो तब ही आता था जब ये फूड जो है कंटेमिनेट होते थे, और वो कंटेमिनेशन कैसा था, मलमूत्र का कंटेमिनेशन या थूक का कंटेमिनेशन नहीं था, वो जो है वो वशीकरण के लिए जो कुछ इस्तेमाल किया जाता था उसको अथर्वणी विद्या बोलते हैं, और उसकी वजह से फूड पॉइजनिंग भारतवर्ष में हुआ करता था। अब तो लोग सब कुछ डालते हैं, तो हाँ मेरे घर तक जो वेजिटेबल्स है वो यूरिन वाले आए, तब मुझे पता चला द मैमथ प्रॉब्लम दे हैव कॉज्ड बाय डूइंग ऑल दैट न्यूसेंसेस। ये जो है सब, इसके अंदर आप देखिए कि इनहेरेंट और माइक्रोबियल ऐसे दो प्रकार बताए हैं। इनहेरेंट यानी प्लांट फूड्स ऐसे हैं जिनके उपयोग करने से हमें ये फूड पॉइजन होता है। तो वैसे कौन से हैं जिनका प्राकृतिक स्वभाव ही है, तो मशरूम्स, पल्सेस और वेजिटेबल्स, ज़्यादा करके ब्रैसिका। मशरूम्स के अंदर ऐसा है सब कि हर कोई मशरूम नहीं खा सकता, मशरूम्स आर नॉट फॉर एवरीबडी, और हर मशरूम हर व्यक्ति के लिए ही नहीं। कई लोग बोलते हैं मशरूम खाने से एजिंग चेंजेस रुक जाते हैं, मशरूम इज़ ए टाइप ऑफ फंगस, और उसके ऊपर दूसरे फंगाई जो है वो ग्रो करेंगे, उसके ऊपर फंगल स्पोर्स भी बैठेंगे, तो वो जो है वो मशरूम हम खाएंगे तो इनहेरेंट टॉक्सिक है, उसको बिना समझे सोचे किस तरह पकाना है वो भी पता नहीं है, और सब मशरूम सूप पी रहे हैं, मशरूम्स खा रहे हैं, और काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे हैं। पल्सेस जो है उसमें ऐसे बताया गया है कि स्प्राउटेड पल्सेस जो है वो खाने चाहिए। कैसे खाने चाहिए? कच्चे खाने चाहिए, बिल्कुल नहीं खाना है। सुश्रुत महर्षि सुश्रुत ने बहुत अच्छी तरह से स्पष्ट तरीके से बताया है कि जो कुछ भी आप खाना खाए वो अग्नि संयोग के बाद ही खाना चाहिए, अग्नि संयोग के बिना खाना नहीं खाना चाहिए। सत्तू बनाते हैं
तो बोलते सत्तु तो हमने बनाया तो सत्तु में का अग्नि संयोग हुआ, लेकिन सत्तु का जो आटा था वो आटा तो आपने अग्नि संयोग दिया था, वरना तो आप उसको इस्तेमाल कर ही नहीं पाते थे। वो सत्तु जो है वो पेट में जाके निश्चित ही प्रॉब्लम करने वाला था। बिना अग्नि संयोग के आहार खाने की आयुर्वेद में स्पष्ट मनाही है, इसलिए ये जो पॉइंट है उसके बारे में सोचना चाहिए। एनिमल फूड्स जो है वो आयुर्वेद में स्पष्ट बताए, एनिमल लॉ, मरीन लॉ या बर्ड लॉ, तो एवियन, तो तीनों में जो है वो ये बात तो क्लियर है कि सिंस दे आर ऑल्सो ओमनिवोरस, कहीं ना कहीं उनके पेट में कीड़े होने की संभावना ज़्यादा रहती है। और वो ओमनिवोरस जो है उनका खाना मटन जो खाने से, वैसे पचने में गुरु है, हर किसी को राज नहीं आता है, लेकिन किसी अत्येक अवस्था में आयुर्वेद ने बताया है कि हमें एनिमल फूड देना चाहिए, लेकिन वो एनिमल या फिश या बर्ड जो है वो हमारे जान में होना चाहिए, यानी हमारा पालतू होना चाहिए। वो किस तरह का फूड खा रहा है, किस तरह का बिहेव कर रहा है, उसको हमने ऑब्जर्व किया हो, वो उसी मटन का हमें सेवन करना है या उसी फिश का हमें सेवन करना है या उसी एग का हमें सेवन करना है, अनजान कुछ भी खाना नहीं है, आई थिंक वहाँ पे ये जूनोसिस का प्रॉब्लम कैंसिल हो जाएगा। माइक्रोबियल जो है वो माइकोटॉक्सिन्स और बैक्टीरिया, इनकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम हो रहे हैं, और इनका मेन कॉज जो है वो रेफ्रिजरेटर है। रेफ्रिजरेटेड फूड, पैक्ड फूड, ये जो हम लोग सीखे हैं वो एक जगह से दूसरी जगह तैयार प्रिपेयर्ड फूड भेजने की हम लोग सीखे हैं, उसमें से आई हुई समस्याएं हैं। सो वी नीड टू ट्रीट द कॉज। फूड्स जो एसोसिएटेड है उसमें, तो ये रॉ फूड्स तो हमने देखे, लेकिन रॉ फूड ऑफ वेजिटेटिव ओरिजिन, सलाड हम लोग खाते हैं वो क्या खाना चाहिए नहीं खाना चाहिए, पत्र शाक वर्ज्य है। तो अष्टांग हृदय में तो बताया है कि ये चतुर्मास जो है उसमें तो अशाक भूख शाक सब्जी नहीं खानी है। क्यों नहीं खानी है? क्योंकि इस वक्त सब्जी में, क्योंकि पत्र है तो वहाँ पे ये माइक्रोब्स, फंगाई, वायरस सब बहुत ज़्यादा मात्रा में रहते हैं, और बहुत ज़्यादा मात्रा में होने की वजह से उनका बॉडी में जाने के बाद बॉडी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम करने की संभावना ज़्यादा रहती है, इसलिए अशाक भूख। अब फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जो है कंटेमिनेटेड बाय एनिमल वेस्ट, तो वनस्पति का हम एकत्रीकरण करते हैं तो कौन सी जगह से एकत्रीकरण करना है? मैंने एक बार पूछा कि नदी के इस पार अगर सब्जी यानी भिंडी हम लेते हैं तो भिंडी जो है वो 60 रुपये है, लेकिन उस पार हम जाएंगे तो 15 रुपये हो जाती है, ऐसा कैसे? तो मेरा जो सब्जी वाला है उसने बताया, मैडम जी कहाँ उगती है आपको पता है? मैंने बोला नहीं। बोले आप वासना सुएज फार्म जो है वहाँ पे चले जाइए, वो सुएज फार्म में जो उगती है वो 15 रुपये किलो बिकती है, हम जो है वो फार्म में बनाते हैं तो 60 रुपये बिकती है। ये वनस्पति एकत्रीकरण का महत्व है, वो सुएज में उगी है, कम दाम है, क्या होगा? कुछ नहीं होगा, वो उसको हम अग्नि पे रखेंगे तो सब ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आयुर्वेद में बताया गया है कि कहाँ पे उगी है, कैसा पानी पिलाया गया है, पानी टाइम पे पिलाया गया है, किस भावना से किस मुहूर्त में उसको एकत्रित किया गया है, किस तरह उसको मार्केट में लाया गया है। हम तो देखते ही हैं कि वेजिटेबल्स के ऊपर लोग बैठ जाते हैं, तो वो तो वनस्पति में वहीं से सब इन्फेक्शन आएगा। फिर फ्रूट जूस जो है, फ्रूट जूस के लिए बहुत ज़्यादा मार्केटिंग होता है। फ्रूट जूस लेने के लिए आयुर्वेद में स्पष्ट मनाही है, फ्रूट सीधे चबा के खाने हैं या क्रश करके खाने हैं, और क्रश करके खाने हैं तो उनको गर्म करके खाने हैं।
तो गर्म करेंगे तो उसमें पानी आएगा और वो फंड बना के आप उसको पिएंगे, तो फंड बनाना है तो उसका क्वाथ नहीं बना सकते हम, क्योंकि उसका जो पूरा सत्व है वो जल जाएगा। यहाँ पे फूड आइटम्स दैट इज टच्ड बाय पर्सन हैविंग वॉमिटिंग डायरिया और सच अदर इलनेसेस, जैसे फीवर है, ट्यूबरक्यूलोसिस है, उसके बारे में स्पष्ट बताया है, और वो भी शारीर में बताया, विमान में भी बताया, तो दोनों जगह बताया कि पर्सन हु इज प्रिपेयरिंग द फूड एंड सर्विंग द फूड शुड बी हेल्दी, ही मस्ट हैव टेकन फूड एंड वो तृप्त होना चाहिए, और जो खुराक वो परोस रहा है वही खुराक उसने खाया है, तब वो अगर पिरोसेगा तो वो फूड जो है वो दृष्टि दोष युक्त नहीं रहेगा। अब ये दृष्टि दोष नया शब्द नहीं है, पूरे ग्लोब में ये बताया जाता है कि वो दृष्टि दोष से प्रॉब्लम होता है। अष्टांग हृदय अष्टांग संग्रह के अंदर बताया गया है नॉट टू टेक अनकुक्ड फूड, व्हाई नॉट टू टेक अनकुक्ड फूड, इट्स वेरी क्लियरली मेंशन है। ये एक नया प्रॉब्लम उत्पन्न हुआ है सिविलाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन, और हम बोले स्टेटस सिंबल बनाने के लिए, हमारी हॉस्पिटल सेंट्रली एयर कंडीशन है ऐसा बोलने के लिए हर जगह पे एयर कंडीशन रखे जाते हैं, और ये एयर कंडीशनिंग तो करते हैं या नहीं करते पता नहीं मुझे, लेकिन फंगस को बहुत अच्छी तरह बढ़ा देते हैं, और अपर एंड लोअर दोनों रेस्पिरेटरी ट्रैक को ख़राब तो करते ही हैं, स्किन में भी अब तो दूषण देखा गया है, क्योंकि स्किन इज ऑल्सो ए टाइप ऑफ रेस्पिरेटरी ऑर्गन, वो भी एक्सक्रीशंस करती है, तो समटाइम्स वी ब्रीथ थ्रू अवर स्किन ऑल्सो, तो ये जो है वो सेंट्रली एयर कंडीशन करके हम लोगों ने एयरबोर्न डिजीज को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया है, और वो हॉस्पिटल्स में ज़्यादा है, इसलिए इसके ऊपर ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत है। कई बार मैं सोचती हूँ टीचिंग इंस्टीट्यूशन के अंदर हमें पूछा जाता है, क्योंकि आई हैव वर्क विद सो मैनी इंस्टीट्यूशंस, तो मुझे हर जगह मैंने सुना है कि पूछा जाता है इंस्पेक्टिंग बॉडी से कि आपने अब तक इसको सेंट्रलाइज एयर कंडीशन नहीं किया क्या, सेंट्रल एयर कंडीशन होगा तो ही आपको ये एक्रेडिशन मिलेगा, तो ये एक्रेडिशन क्यों चाहिए भाई, वो बरगद के पेड़ के नीचे जहाँ पे ओजोन इनफ क्वांटिटी में मिलता है वहाँ बैठ के बच्चा जिसका दिमाग आराम से चल रहा है बिकॉज इज गेटिंग इनफ अमाउंट ऑफ ओजोन एंड दैट टू प्योर, तो वो क्यों नहीं होना चाहिए, उसको इस फंगस बैक्टीरिया और पता नहीं क्या क्या सब कचरा होता है वहाँ पे, आप देखिए कि अगर आपने अगर एयर स्प्रे नहीं किया है तो एयर कंडीशन रूम में आप नहीं जा सकते, और न करे ना किसी ने वहाँ पे स्मोक की है, और अगर चिरुट स्मोक की है तो उस रूम में जाना मतलब साक्षात नरक है, वो हम क्यों उसको बढ़ावा दे रहे हैं। जो साहब ने बताया प्रसंगात गात्र संस्पर्शात निःश्वासात सह भोजनात सह शय्या आसनाच्यापी वस्त्र माल्य अनुलेपनात, तो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाता है उसी तरह ह्यूमंस से एनिमल्स में जाता है, गात्र संस्पर्शात निःश्वासात तो क्या बोलते वस्त्र माल्य अनुलेपन, ये अपने हाथ स्वच्छ नहीं है और अपने उसको अनुलेपन, कई बार गौ माता की पूजा के लिए बहने करती है अनुलेपन उनके कपाल पे, तो इन्फेक्शन लगता है, और आजकल तो एक आया है व्हाट्सएप में फोटो कि किस तरह गौ जो है उनको इन्फेक्शन लगते हैं तो उनको किस तरह बड़े बड़े घाव बन जाते हैं, अल्सर्स बन जाते हैं, नॉन हीलिंग अल्सर्स, और उनकी सेवा करने के लिए कोई राज़ी नहीं क्योंकि बहुत जल्दी उनमें कीड़े भी पड़ जाते हैं एंड दे सफर लाइक एनीथिंग, तो खरवासा मोवासा की मैं बात नहीं कर रही हूँ, वो अलग व्याधि है। तो कुष्ठम ज्वरश्च शोषश्च नेत्राभिषंधमेव च औपसर्गिक रोगाश्च संक्रामन्ति नरात्नरम्। ये हेल्थ इश्यूज जो है सिर्फ जोनोटिक नहीं है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस है,
फूड सेफ्टी एंड सिक्योरिटी प्रॉब्लम है, वेक्टर बोन डिजीज है, एनवायरमेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स है, क्रॉनिक डिजीजेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। हम सिर्फ डायबिटीज़ या हार्ट या स्किन की बात नहीं कर रहे हैं, बहुत सारे डिजीजेस ऐसे बढ़ चुके हैं। मेंटल हेल्थ तो है ही नहीं। आप वहाँ पे एक सीरियल बहुत अच्छी आती थी, उसमें बोलते थे देयर इज अ जंगल नाउ आउट देयर, देयर इज अ जंगल, पीपल डोंट नो दैट दे आर ह्यूमन बीइंग्स, दे कांट बिहेव लाइक दिस। गुजराती में हमारे उमाकांत जोशी जी, उमाशंकर जोशी जी बहुत बहुत बड़े कवि थे हमारे गुजराती भाषा में। हम लोग छोटे थे तब उनका एक काव्य पढ़ने में आता था, हूँ मानवी मानव थाऊँ तो घणू, मैं मनुष्य हूँ मनुष्य बनूँ तो भी बहुत है, वी हैव फॉरगॉटन दैट एंड दैट इज द कॉज ऑफ ऑल दीज प्रॉब्लम्स। ऑक्यूपेशनल हेल्थ इज ऑल्सो ए बिग हैजर्ड बिकॉज ऑल दीज डिजीजेज डिस्टर्ब द इम्यूनिटी एंड दे कैन कॉज एनी डिजीज, नॉट ओनली ज़ूनोटिक डिजीज, दैट कैन कॉज एनी डिजीज। सो सह साथ में रहे, हमारी पृथ्वी जो है, हमारा विश्व जो है, हमारी पूरी जो आकाश गंगा है उसके साथ मिलके हम आत्मवत सर्वान पश्यत, आत्मवत सभी को देख के किसी के ऊपर दोषारोपण किए बिना हम सुमेल पूर्वक साथ में रहे, इस प्रार्थना के साथ आप सभी को बहुत बहुत आभार। और ये मेरा इंटरनेट प्रॉब्लम की वजह से आपको दिक्कत हुई, उसके लिए तहे दिल से मैं सॉरी हूँ। थैंक यू वेरी मच सर। बहुत बढ़िया मैडम, बहुत बढ़िया अरुण जी, थैंक यू वेरी मच। आपने टुवर्ड्स द एंड ऑफ योर प्रेजेंटेशन यू गेव अस अ लिटिल बिट एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस के बारे में, थैंक यू फॉर पॉइंटिंग अस आल्सो इन दैट डायरेक्शन की देयर आर अनयूजुअली हाई अमाउंट ऑफ antibiotics used in animal husbandry today, and from there we get the origins of antimicrobial resistance, which is a very very big problem today. Before we move on to our next speaker, I just want to Mrinal ji, I just want to point out for all of those who are here with us today and joining us online that the origins of the World Zoonosis Day begins on this day from July 6th, 1885, when the French biologist Louis Pasteur successfully administered the first rabies vaccine to a little boy. And the vaccine not only prevented the child from getting rabies, it saved his life. So this is what we are celebrating today. And from that time in 1885, when the first vaccination was done, rabies vaccination, to where we are today, we can see how biology has changed. It has given us many new strengths, but also many, many new problems. Parul ji ne jo bataya, antimicrobial resistance is a perfect example of how some of the new technologies have given us solutions and also equally challenging problems. So thank you Parul ji for showing us many many interesting things. Agar aapse ek sawal puche ji, which is you mentioned about the new daughter-in-law who comes to a village, or jo purani jo practice thi, please could you tell us a little more about this, Parul ji? If Parul ji is still here with us, otherwise we will leave that question for. Nee sir, I'm there. Hi. I was just talking. हाँ बोलिए sir. Parul ji, आपने जो बताया कि when a new daughter-in-law comes to a village, वो पुरानी to the house, to the house sir. उसके बारे में थोड़ा और बताना जी, क्या थी ये practice? Sir, एक मिट्टी का बर्तन लेते हैं, बड़ा वाला, जिस तरह हम लोग रूटीन में बर्ड्स के लिए पानी रखते होते हैं समर के टाइम में, लेकिन उससे बड़ा बर्तन लेते हैं और उसको इस तरह रखते हैं कि सब बर्ड्स आके उसमें पानी पिए। दे आर सपोज टू ड्रिंक दैट वाटर, देन दैट वाटर इज कलेक्टेड एवरी इवनिंग व्हेन द बर्ड्स गो टू स्लीप, दैट वाटर इज कलेक्टेड बाय द मदर इन लॉ, इट इज हीटेड एंड देन पुट इन ए मड पॉट,
इट शुड बी पुट इन ए मड पॉट वेसल मेटल वेसल में नहीं रखना है उसको. वो मड पॉट का अपना एक क्वालिटी है, इट कीप्स अ वाटर प्योर फॉर मोर टाइम. तो उसके अंदर रखा जाता है और फिर जब वो डॉटर इन लॉ प्रेग्नेंट होगी तो जैसे ही पता चलता है कि शी इज़ प्रेग्नेंट तो उसको यही पानी पिलाया जाता है. एंड ऐसा माना जाता है कि उसकी वजह से उसके आने वाले बच्चा जो है उसको जिन जिन बर्ड्स का पानी उसने पिया है उसका असर होता है. ही और शी इज़ एबल टू अंडरस्टैंड दैट लैंग्वेज. ये रेफरेंस मैंने एक बुक में पहले पढ़ा था जब मैं स्टूडेंट थी और ये करने जैसी बात है. वाई कैंट वी डू इट. लेकिन एक बात जो मैंने सुनी है वो ये है कि इफ़ वी लर्न देयर लैंग्वेज वी आर नॉट एबल टू स्पीक अवर लैंग्वेज. जो टार्जन में बताते हैं ना ये लोग, ही इज़ नॉट एबल टू स्पीक अवर लैंग्वेज, वैसा ही कुछ वास्तव में है. लेकिन आई हैव नेवर ट्राइड, आई हैव नेवर सीन, सो आई कॉन्ट से. बट ये एक करने जैसी बात है. इफ़ वी हैव वॉलंटियर्स वी कैन डू इट. और वी कैन सी कि हम अगर किसी एक पशु का दूसरे पशु को पानी पिलाए या पक्षी का पानी पशु को पिलाए तो वी कैन सी दैट उनके ऑफ स्प्रिंग्स में कुछ फ़र्क देखा जाता है क्या. उनकी भाषा समझ के उसको रेसिप्रोकेट करते हैं क्या. ये बात यहाँ से आई साहब, थोड़ा विषय से थोड़ा ये होगा लेकिन बात ऐसी आई कि मेरे घर में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज़ के बर्ड्स आते हैं और सुबह 5 बजे से उनका चहकना शुरू होता है वो 10 बजे तक. वो 5 घंटा हर घंटा अलग अलग पक्षी जो है वो अपना आवाज़ निकालते हैं. तो मैं बोली कि अगर किसी को बीच में बोलने की इच्छा हो गई तो उस ग्रुप के पक्षी में से कोई एक बोलेगा, एक बर्ड बोलेगा चुप, एंड दैट वॉइस विल बी क्वाइट लाउड एंड क्लियर. आ ऐसा करके आवाज़ आएगा तो समझ में आएगा कि यू आर स्पीकिंग ड्यूरिंग अवर टाइम, नॉट अलाउड. तो वो बंदा ऐसा बोला कि his export, he is doing that export business of birds and birds products. अच्छा है उनका काम. तो हम लोग देखने गए थे how he is doing all that. तो सब कुछ हर्बल से उसने बनाया है और अच्छा काम कर रहा है वो लड़का. यंग मैन ऑफ 40 years बट डूइंग क्वाइट वंडरफुल जॉब. तो वो बोला कि ऐसा गांव में हुआ करता था लेकिन अब तो क्योंकि ये इन्फेक्शन का डर ऐसा घुस गया है दिमाग में कि हर चीज़ से हम लोग डरते हैं. कुछ भी नया स्वीकारने से हम लोग डरने लगे हैं. एक्चुअली नया तो कुछ है ही नहीं. व्यास उच्छिष्टम जगत सर्वम. तो कुछ नया तो है ही नहीं, जो है वो पूर्व पुरुषों ने कर रखा है. जो हम कर रहे हैं वो अपने आत्मा स्वांत सुखाए कर रहे हैं कि हाँ भाई मैंने चेक किया ऐसा है. यही बात है सर. थैंक यू पारुल जी. थैंक यू पारुल जी. पूछने की द रीजन व्हाई आई आस्क्ड दिस क्वेश्चन पारुल जी कि आजकल जो एक शब्द है माइक्रोबायोम और काफी कुछ रेफरेंस है पब्लिकेशन आजकल है कि ये जो पक्षियों की ओरल माइक्रोबायोम करके उसके अंदर क्या है, उसकी बैक्टीरिया क्या है, वायरस क्या है. और आपके जो एग्जांपल यू गेव इज देयर इज समथिंग देयर बट वी विल लीव इट हियर फॉर द मोमेंट एंड आई विल लेटर एज वी गो आफ्टर मृणाल जी आई विल प्रेजेंट वन. सब एक मिनट कुणाल जी, मैं मृणाल जी 2 मिनट मुझे दीजिए प्लीज. सॉरी, इसमें ऐसा बताया गया कि हमारे गट में भी कुछ माइक्रोब्स रहते हैं और उसी तरह हमारे गर्भ, बिकॉज आई एम ए गायनेक, मेरी बात वहीं आके खड़ी रह जाएगी. तो यूट्रस के अंदर भी कुछ माइक्रोब्स होते हैं और ये माइक्रोब्स जो है उनकी जब संख्या बढ़ती है तो एबॉर्शन होता है. अभी ये बात सुश्रुत ने बताइए साहब, कृमिजक्त, कृमि से दष्ट होने की वजह से ये एबॉर्शन हुआ ऐसा बताया है. इसलिए अगर हमारे यनिहास्ती तदन यत्र, जो हमारे यथा पिंडे तथा ब्रह्मांड, यथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे, सब एक स्वरूप ही है सर, पंच पौती की है सब. थैंक यू सर. थैंक यू पारुल जी, बहुत बहुत धन्यवाद. वेरी वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट. थैंक यू फॉर शेयरिंग दिस. ये जो आपने जो गांव की बात जो बताया, बहुत बहुत धन्यवाद जी. आई रिक्वेस्ट वी विल कम बैक टू दिस पॉइंट. इन द मीन वाइल मृणाल जी. मृणाल जी नमस्कार जी. नमस्कार सर. बहुत-बहुत धन्यवाद. वेरी हैप्पी टू सी यू. काफी दिनों के बाद यू हैव जॉइंड अस. बहुत-बहुत धन्यवाद. यस सर.
लगता है आप कॉलेज में काफी बिजी हो। या सर थोड़ा सा वर्क, और अभी रिसेंटली मैंने अपना एक पेटेंट भी पब्लिश किया तो उसके वर्क में था थोड़ा सा। ये पेटेंट किस चीज के ऊपर जी? सर एक कांचनार, जो हम लोग आयुर्वेद में कांचनार का ये रहता है फ्लावर, तो उसके गुलकंद के ऊपर। शाबाश, बहुत बहुत कंग्रेट्स। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे। आज हमारे साथ है प्रोफेसर सी बी झा जी बनारस से। I'm sure you are, Jha Sahib is, we are lucky to have him joining us frequently. So, Mrinal ji, floor is yours. Bahut bahut dhanyawad. Thank you, sir. I can share my screen. Please. Sure, Mrinal ji, are you sharing it from your mobile phone or from the computer? No, sir, from my mobile phone only. Well, okay. Yes, sir. One minute. अभी पारुल मैडम ने बहुत कुछ हमें बताया कि अबाउट ज़ूनोसिस एंड आयुर्वेदा एंड हाउ वी कैन कोरिलेट। सो उस पे थोड़ा सा हम लोग देखते हैं कि जैसे अभी हम लोग जैसे कहते हैं कि ज़ूनोसिस, तो ज़ूनोसिस इट इज अ टाइप ऑफ डिजीज और इन्फेक्शन विच इज ट्रांसमिटेड फ्रॉम एनिमल्स टू मैन और फ्रॉम मैन टू एनिमल्स in vice versa mode. So common zoonotic diseases that we have seen in India or that we can see in India, rabies, which are caused through dogs, then brucellosis. It is generally due to dairy product, which are unpasteurized dairy product. Then toxoplasmosis. It is kind of disease which is caused due to fecus, cat fecus, and that too infected cat fecus, which is one kind of parasite is there in a cat fecus. Due to that, this disease is caused. Then cystic sarcosis. It is a disease which is caused through tapeworm. And it is caused through, main thing, this is caused by a human infected fecus. And it is caused in human only. Then echinococcosis. This is caused due to dog fecus. Pieces. And then it is Japanese encephalitis, we all know. It is caused due to birds, wedding birds, pigs, and due to mosquito, it is spread all over to the human beings. Then plague, it is due to rats. Then leptospirosis, it is caused due to rat, mice, cows, pigs, and dogs. These kind of animals which we keep it as a pet in our homes. Then scrub typhus. It is generally caused due to infected shigas or larval mites, which we can say as larval mites. Then Nipah, it is caused due to bat. Now we have seen that Nipah virus, it is caused in your India also. Then trypanosomiasis, this is caused due to testis fly. And it is generally main cause of this is bovine. Then KFD. It is due to this Casnoor forest disease. It is caused in Kerala and Karnataka due to Casnoor forest. And this was caused due to a sick monkey. It is transmitted through a sick monkey. Veterinary doctors, they were just investigating the sick monkey. And this type, their disease, this was transmitted by a sick monkey. Then CCHF. This is caused due to infected flies and other infected fly. So how we can say Ayurveda and zoonosis can be correlated, or what we can see in Ayurveda about zoonosis? We have seen Parul Madam's
all presentation. She had given n number of references, but in any of the references, we can't say that they are directly mentioned that this is zoonosis or it is the disease which is transferred by an animal or an other insect. So in Ayurveda, koi bhi direct reference hame milta nahi hai, but we can correlate from that all references. We can correlate ki this kind can be caused due to zoonosis or due to any. मृणाल जी, आपके आवाज कट गया जी. Infectious, transmissible, and different names are given to this disease entity. And this type of diseases only that are caused due to animals or infectious birds or infectious product from animals. So these pathogenic biological agents like microorganisms, bacteria, viruses, parasites or fungi, these are the main source of the diseases which are caused in animals and transmitted to humans, or caused in human and transmitted to animals. So there are some efforts that then we can explore some references from Ayurveda classic like Krimi Roga. In Charak Sanhita, Krimi Roga are very elaborately, they are mentioned about what kind of Krimi. We have known about that in Charak Sanhita. Krimiyon ke bare mein bataya ki, sabse pehle bataya ki, bahi aur abhyantar krimi hote hai. Abhyantar krimiyon mein phir unhone raktaj, purishaj aur shleshmaj krimi kaha gaya hai. Jin mein se hum log raktaj krimi agar dekhte hai, to raktaj krimi ke jo lakshan hai, un lakshanon mein hum log bata sakte hai ki ye jo krimi hai, ye hamare इनको किस तरीके से खा जाते हैं या फिर हमारे रक्तवाहिनियों में कैसे प्रवाहित होते हैं. देन पुरुषज कृमि, तो पुरुषज कृमि हम लोग कह सकते हैं कि जो हमारे मल के द्वारा निकलते हैं. अरे में हम लोगों के शास्त्र में सिर्फ दो ही बताए, युका और लिखा, जो हेयर्स में होते हैं या स्किन पे होते हैं. लेकिन इसके साथ साथ में भी अगर हम लोग देखें आजकल, जैसे स्केबीज हो गया, तो स्केबीज भी है ना एक टाइप ऑफ स्मॉल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिसके वजह से हमें डिजीज हो जाती है. विशेष डिजीज इन्फेक्शियस जो सुश्रुत में उपसर्गिक रोग या संसर्गज रोग कहा गया, तो इनको भी हम लोग देख सकते हैं. जैसे संसर्ग रोग, संसर्ग यानी क्या कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में होना, और इसी को हम लोग को रिलेट कर सकते हैं कि एक एनिमल से दूसरे एनिमल में होना या एक एनिमल से या एक प्राणी से ह्यूमन बींग में होना, तो ये संसर्गज रोग है. देन उसके बाद में इन्फेक्शियस डिजीज जनपदोध्वंस, चरक के विमान स्थान में जो बताया जनपदोध्वंस, और यही जनपदोध्वंस हमने रिसेंटली इसका अनुभव किया है इन द फॉर्म ऑफ COVID-19, कि कैसे पूरा का पूरा जनपद या फिर पूरी की पूरी जो पॉपुलेशन हो कैसे इन्फेक्ट होती है, उनमें कैसे ना पैंडेमिक फैल जाता है. तो जनपदोध्वंस ये भी इन्फेक्शियस डिजीज के प्रकार से हम लोग इसको संग्रहित कर सकते हैं या ले सकते हैं. देन आगंतुज व्याधि, ये आगंतुक या आगंतुज व्याधि है, तो इसका भी आगंतुज यानी क्या, जो बाहरी फैक्टर से होते हैं, नॉट हमारे इंटीरियर बाहर के आगंतुज में. जैसे आचार्य ने बताया है कि व्यालकृत होता है, फिर है ना उसके बाद में अग्निकृत होता है, या फिर है ना किसी प्राणी के द्वारा होता है. तो प्राणियों के द्वारा भी इन्होंने आगंतुज में लिया गया है कि अलग अलग प्राणियों से भी उनके काटने से या उनके स्पर्श से या उनके द्वारा पिए गए पानी से या उनके द्वारा खाए हुए अन्न को खाने से जो व्याधि होती है उनको उन्होंने आगंतुज व्याधियों में रखा है. देन मिसलेनियस में भी हम लोग रह सकते हैं, जैसे जातहारिणी रेवती, ये बाल रोगों का जो चैप्टर है, 20 टाइप के बाल रोग बताए हैं. इन बाल रोगों को अगर हम लोग पढ़े और उनके लक्षणों को अभी
देखे तो आजकल के इन्फेक्शियस डिजीज जैसे कॉलेरा हो गया, फिर उसके बाद में पोलियोमायलाइटिस हो गया, तो इनसे ये सिमिलर होते हैं। तो इनको भी हम लोग जूनोसिस के हिसाब से आयुर्वेद में जो रेफरेंस है, तो इनका भी रेफरेंस हम लोग संग्रहित कर सकते हैं या ले सकते हैं। अगर नटशेल में बात की जाए तो पूरे आयुर्वेद के बारे में या मॉडर्न साइंस के बारे में, तो दोनों का ही एक ही है कि जो माइक्रो या मैक्रो ऑर्गेनिजम्स है, ये हमारे जो हेल्थ है या प्रोटेक्टिव लेयर ऑफ हेल्थ है, इसको ब्रेक कर देते, और ये ब्रेक करने के बाद में हम लोगों को बीमार कर देते, हम लोग डिजीज हो जाते हैं। और इसी डिजीज को हमारे जो डिजीज अगर कोई पर्सन है तो उसकी पॉजिटिविटी, पीस ऑफ माइंड चले जाता है, उसके मॉरल सपोर्ट चले जाता है। कहीं कहीं पे तो ये डिजीज इतने ज्यादा हो जाते हैं कि उससे डेथ हो जाती है। तो ये सब चीजें, लाइफ भी हमारी चली जाती है। तो इसलिए कि हमें ये ज़ूनोसिस जो है या फिर ज़ूनोटिक के बारे में हमारे शास्त्र में क्या कहा गया, क्योंकि आयुर्वेद जो शास्त्र है वो बहुत ही प्राचीन शास्त्र है, और तब से सब चीजें, तब से लाइफ चली आ रही है, जब से लाइफ चली आ रही है तब से आयुर्वेद शास्त्र भी चला आ रहा है। तो हमें चाहिए कि ह्यूमन काइंड, शास्त्र आयुर्वेद में भी बोला है कि जो जितना भी है ना ह्यूमन से, उनकी लाइफ को हमें सेव करना है, और उनकी लाइफ को सेव करके हमें आगे मोक्ष की प्राप्ति भी करनी है। तो ये सब चीजें हैं, इन सब चीजों को देखने के लिए फिर हमें चाहिए कि हम लोग जो मॉडर्न इरा में डिजीजेस मिलती है उनके ट्रीटमेंट हम लोग कहाँ से दें, या फिर हम लोग कैसे हमारे शास्त्रों को उसमें अप्लाई कर सकें। तो अगर हम लोग देखते तो कहाँ कहाँ पे हमें आजकल बींग आयुर्वेदाचार्य या आयुर्वेद पढ़े हुए है इसलिए हम लोगों को कहाँ अटेंशन देना है, तो जो ज़ूनोटिक डिजीज है वो हर जगह पे आजकल बहुत से लोग जो है वो डॉग्स हो गए, कैट्स हो गए, हॉर्सेस हो गए, तो इनको एज अ पेट करके वो लोग पालते हैं। बोवाइन हो गए, बोवाइंस को भी पाला जाता है। तो ये जितने भी एनिमल्स हैं इनको रखते हैं, तो उनके वजह से ह्यूमंस में जो डिजीज आती है, या एनिमल्स में जो ह्यूमन के वजह से डिजीज जाती है, जैसे हम लोगों ने अभी पारुल मैडम के भी स्लाइड में देखा था कि मम्स जो है वो ह्यूमन से डॉग्स में जा सकते हैं, हाँ वैसे ही बहुत से ऐसे डिजीजेज जो ह्यूमन से एनिमल में स्प्रेड होते हैं। तो ये जो चीजें हैं इनके ऊपर हमें फोकस करना है, ये अटेंशन पाने की बात है कि हम लोग यहाँ पे हमें वर्क करना है। अगर हम लोग देखा जाए कि आयुर्वेद में ज़ूनोटिक के लिए क्या ट्रीटमेंट दिए, तो सिंपल जो आयुर्वेद की बेस है दोष धातु मल, इन्हीं के ऊपर हमें ध्यान देना होता है। और इसके अलावा भी, दोष धातु मल के अलावा भी अलग अलग जैसे व्याधियों के प्रकार है उसमें भी आचार्य ने उनकी ट्रीटमेंट बताई। जैसे अगर हम लोग देखते हैं तो औपसर्गिक रोग, तो औपसर्गिक रोगों के लिए उन्होंने उनके जो पॉजिटिव फैक्टर है उन पॉजिटिव फैक्टर की डायरेक्ट ट्रीटमेंट करने के लिए बताया है। जैसे औपसर्गिक रोग बाहर से कुछ हमें अगर किसी कीड़े ने काटा है तो पहले जहाँ पे दंश स्थान है वो दंश स्थान या बाइट है उस बाइट साइट पे हमें कुछ लेप लगाना है, या फिर वो बाइट साइट पे जो लक्षण दिखते हैं उन लक्षणों के आधार पर हमें चिकित्सा करनी होती है। और अगर ये जो एक्सटर्नल कॉज है अगर हम लोग उनको वैसे के वैसे ही रख दिया जाए तो ये निज व्याधि में तब्दील होती है, और फिर उस निज व्याधि की भी हमें ट्रीटमेंट करनी चाहिए। तो ऐसा औपसर्गिक रोग के रेफरेंस में बताया गया है। देन उसके बाद में पर्सनल हाइजीन के बारे में बताया कि पर्सनल हाइजीन का पूरा प्रोटोकॉल जो आचार्य चरक ने सदवृत्त करके बताया है, और बाकी के आचार्यों ने भी इसे सदवृत्त करके बताया, तो इसे मेंटेन करना, इसके ये प्रोटोकॉल फॉलो करना है कि जिससे हम आगे जाके हमें किसी भी प्रकार की डिजीज ना हो। देन मेडिसिन जो है वो दोषिक डोमेंसी के आधार पर या दोषिक आधार पर कि कौन सा दोष है उसके आधार पर हमें लेना चाहिए। और इसके अलावा भी हमारे जो शास्त्र में है जैसे मसूरी का हो गया, रोमांतिका हो गया, इसके अलावा अलर्क विष हो गया जो डॉग बाइट से होता है, तो इसके भी उल्लेख मिलते हैं और उनकी ट्रीटमेंट वहां पे देखी गई। आगंतुज व्याधि की जो ट्रीटमेंट है वो शास्त्र में मिलती है कि जो भी आगंतुज रोग है उसकी प्राइमरी जो इटियोलॉजी है, जो निदान है, पहले उन निदानों को देखना है, उन निदानों का परिवर्जन करने के लिए बोला है, फिर निदान परिवर्जन के बाद में जो दोषिक इम्बैलेंस होता है या जो दोष ऊपर नीचे हो जाते हैं, दोषों का क्षय या दोषों का जो वृद्धि होती है, उन दोषों की ट्रीटमेंट करने के लिए बुला गया है। और अगर इनऑल देखा जाए ज़ूनोसिस के लिए या ज़ूनोटिक ट्रीटमेंट के लिए, तो हमें चाहिए कि जो
दोष दुष्य समूर्छना है, उन दोष दुष्य समूर्छना को हमें दूर करना है। क्या हम दोष दुष्य समूर्छना पे ही ध्यान देके ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल हम लोग फॉलो कर सकते हैं? देन मोस्ट ऑफ द आयुर्वेदिक क्लासिक्स अगर हम लोग देखें तो आइडेंटिकल मैनेजमेंट ऑफ ट्रीटमेंट बताई है सभी चीजों की। तो इसमें अगर पहले एक नटशेल देखें या फिर इसको अगर कंबाइन किया जाए तो उसमें देखा है कि धूपन चिकित्सा, बहुत से जगह पे आगंतुक रोग के लिए धूपन चिकित्सा बताई गई है। इवन एज अ मेथड ऑफ स्टरलाइजेशन आयुर्वेद में धूपन चिकित्सा बताई गई है कि हम लोग कैसे फ्यूमिगेट करें, जैसे कुमारागार के रेफरेंस में आता है कि कुमारागार को धूपन करना है, देन उसके बाद में सूतिकागार को धूपन करना है, फिर जहाँ पे पेशेंट को रखते हैं, रुग्ण जहाँ पे रहता है उस रुग्ण के रूम को हमें धूपन करना है, जहाँ पे हम लोग ड्रग्स रखते हैं, द्रव्य रखते हैं, औषधि रखते हैं, उसे धूपन करना है। तो ये धूपन चिकित्सा क्यों? तो धूपन चिकित्सा से जो मैक्सिमम बैक्टीरियाज है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, वो उससे उनका माइक्रोसाइडल इफेक्टिविटी दिखती है। और इसके ऊपर भी अगर हम लोग देखें तो हमें गूगल के ऊपर बहुत से अभी स्कॉलर्स हैं जिन्होंने धूपन चिकित्सा के ऊपर रिसर्च किया है कि कितने अमाउंट में हम लोग अगर धूपन करते हैं तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स किल होते हैं। तो इसमें है कि गूगलों से, प्लेन गूगलों से भी अगर हम लोग धूपन करते हैं तो 99% तक के जो एक रूम है उस रूम में 99% के बैक्टीरिया किल या 99% बैक्टीरियोसाइडल इफेक्ट दिखा है। विडंग से, निम्बस से धूपन करते तो उससे 94-95% बैक्टीरियोसाइडल इफेक्ट या माइक्रोसाइडल इफेक्ट दिखा है। तो यही पहले धूपन चिकित्सा हम लोग कर सकते हैं। देन उसके बाद में दोष दुष्य समूर्छना, प्रकृति, देन देश काल, इनके आधार पर हमें चिकित्सा फॉलो करनी है। अगर हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बात करते हैं तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए हमें चाहिए कि जैसे कृमि चिकित्सा है तो कृमि चिकित्सा के तीन सिद्धांत बताए हैं कि अपकर्षण, प्रकृति विघात और निदान परिवर्तन। तो उसमें अगर हम लोग अपकर्षण देखते हैं तो अपकर्षण इज दैट कि जिसमें जो पैथोजेंस है वो पैथोजेंस को हमें रिमूव करना है बाय प्यूरिफिकेशन प्रोसेस। जो शोधन चिकित्सा बताई है, वमन है, विरेचन है, नस्य है, इनके द्वारा हमें जो कृमि होते हैं उनका अपकर्षण करके उनको शरीर से बाहर निकाल देना होता है। प्रकृति विघात, प्रकृति विघात यानी जो कृमि, जैसे हम लोगों ने अभी मैंने बताया कि पुरीषज कृमि होते हैं, बाह्य कृमि होते हैं, रक्तज कृमि होते हैं, श्लेष्मज कृमि। तो इनकी जो प्रकृति होती है उन्हीं के प्रकृति के अपोजिट गुणधर्म वाले या उन्हीं के अपोजिट वाले जो द्रव्य होते हैं, जैसे विडंग हो गया, निम्ब हो गया, तो इन द्रव्यों को यूज करके हम लोग प्रकृति विघात करनी है, जिससे जो कृमि शरीर में कुछ बचे है शोधन के वजह से, जो शोधन करने से जो बाहर निकल गया और शोधन के बाद में जो कुछ बचे कुछ है उनका प्रकृति विघात करके हम लोग पूरा का पूरा समूल नाश कर सकते हैं। और आखिर में है कि निदान परिवर्जन। निदान परिवर्जन से क्या है कि निदान, जब हम लोग निदान परिवर्जन कर देते हैं तो उसके बाद में वो जो कृमि है या कोई भी पैथोजन है वो हमारे शरीर में फिर से होता नहीं है। तो इस प्रकार से हमारे शास्त्र में बताया है। अगर हम लोग अभी देखें कि बहुत से ऐसे प्लांट्स हैं, जैसे मैडम ने निर्मली बीज के बारे में कहा था, हमारे यहाँ पे बहुत से ऐसे प्लांट्स हैं जो जूनोटिक डिजीज में हम लोग यूज कर सकते हैं। उनमें से है कि जैसे निर्गुंडी वाइटेक्स निगंडो, या फिर गोरक्ष गांजा एरविया लैनाटा हो गया, क्रोकस सटाइवस। सो ये जो चीजें हैं इन चीजों का यूज कर सकते हैं हम लोग फॉर जूनोटिक डिजीजेस। और इनमें से जो निर्गुंडी है और क्रोकस सटाइवस है इसके ऊपर रिसर्च हो गया है कि इसको ब्रुसेलोसिस पे हम लोग काफी अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं। देन उसके बाद में जैसे शिग्रू है, शिग्रू यानी सहजन, तो हम लोग सहजन का है, पपाया हो गया, तो इसका हम लोग साल्मोनेला पे या साल्मोनेला जो बैक्टीरिया होता है उसके ऊपर हम लोग इसका यूज कर सकते हैं। प्लांट्स में अगर देखा जाए तो हमारे पास में बहुत से रसायन द्रव्य बताया गया आचार्यों ने, जैसे गुड़ुची हो गई, पिपली हो गई, नीम हो गया, तो इनको हम लोग एज एन रसायन कर्म जो निदान परिवर्जन है उसमें हम लोग यूज कर सकते हैं कि रिपीटेड इन्फेक्शन या रिपीटेड इनके एपिसोड्स ना हो। साथ में कुछ और भी ऐसे ड्रग्स है जैसे गोरक्ष गांजा हो गया, इसका हम लोग एक्सटर्नल, निम्ब का हो गया एक्सटर्नल एंड इंटरनल यूज कर सकते हैं।
इवन दो अगर कोई एनिमल अगर बीमार है हमारे हमारे पास है, अगर कोई हमारा पेट है और वो अगर बीमार है तो उसमें भी हम लोग ये आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट का यूज कर सकते हैं। कि जैसे अगर रेबीज का कोई अगर डॉग है या कैनाइन, कोई भी कैनाइन है जो रेबीज से ग्रस्त है, तो उसके लिए मैंने एक देखा है कि महाराष्ट्र के पश्चिम साइड में एक धन्वंतरी करी प्लांट आता है जिसको हम लोग कासमर्द का भेद कह सकते हैं। तो ये कासमर्द का जो भेद है ये रेबीड एनिमल को दिया जाता है ताकि उसका जो रेबीज फीवर है या रेबीड फीवर जिसे हम लोग कह सकते हैं वो कम होता है। सो उसका यूज अगर किसी ने किसी को रेबीड का जो एनिमल है उसने काटा है तो उसमें भी ये धन्वंतरी के लीव्स का यूज किया जाता है उस साइड में। तो इस प्रकार से हम लोग हमारे प्लांट्स है, हमारे जो ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है उसका यूज कर सकते हैं। और साथ साथ में कुछ हमारे जो ड्रग्स है जैसे कपूर हो गया, एलोवेरा हो गया, अदरक हो गया, तो इसको स्वाइन फ्लू में अभी आप लोगों ने देखा है कि कोविड के समय पे कैसे उसका यूज किया है, तो उसी प्रकार से हम लोग स्वाइन फ्लू में भी यूज कर सकते हैं। तो आयुर्वेद में अगर दिया नहीं है लेकिन हम लोग उसका अगर अप्लीकेशन देखे तो अप्लीकेशन कर सकते हैं, उसका कोरिलेशन कर सकते हैं, और ये कोरिलेशन करके हम लोग जूनोटिक डिजीजेस का इन एनिमल्स ऑल्सो इन ह्यूमन ऑल्सो उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। सो थैंक यू फॉर गिविंग मी अ चांस टू से समथिंग ऑन दिस जूनोटिक डिजीजेस और डिसऑर्डर्स ऑन दिस जूनोटिक डे, वर्ल्ड जूनोटिक डे। थैंक यू सर। Mrinal ji, bahut bahut dhanyawad. Thank you so much for joining us today. It's lovely to hear your voice Thanks. after many, many, many days. Kaafi dinon ke baad. Thank you ji. Thank you. I'm curious. Wo jo pehli baat jo aapne bataya patent ke upar thoda sa agar chahe to ek do minute mein. Aur uske baad I just want to invite Agnihotri ji. Agnihotri ji in 1997. He has written something about animal, human-animal diseases. So Agnihotri ji se sunay ji. Pehle Mrinal ji, aap se sunay thoda is patent ke upar kya? Agar sure sir. Sir, maine jo kanchanar ka flower hota hai, wo generally kanchanar ka, kanchanar humare Ayurved mein bola hai ki usko hum log gandamala ya jo galaganda hota hai. उसके ऊपर यूज कर सकते हैं। और ये गलगंड यानी थायराइड और गंडमाला यानी जो सर्विक्स के आजू बाजू के लिम्फ नोड्स होते हैं उनकी स्वेलिंग है, तो उसमें जनरली ये यूज किया जाता है। और बाकी के जो है निघंटुओं में जो कांचनार पुष्प है उसके बारे में ऐसा कहा गया है कि वो कास श्वास और रक्त प्रदर में यूज किया जाता है उसको। सो मोस्ट प्रोबेबली ये कांचनार फूलों का बहुत कम यूज किया जाता है। तो मैंने ऐसे सोचा कि इस फ्लावर को इस और फूल जो होते हैं सर फ्लावर्स उनको अगर हम लोग फ्रेश यूज करें तो उसके एक्टिव प्रिंसिपल्स ज्यादा होते हैं और ये एक्टिव प्रिंसिपल्स ही बहुत अच्छे से काम कर सकते हैं। और हम लोग अगर ये फूल देखा जाए तो ये फ्लावर का एक टाइमिंग होता है इनके फ्लावरिंग का, ये मोस्ट प्रोबेबली सेप्टेम्बर टू डिसम्बर के आसपास ये फ्लावर्स बहुत अच्छे से आते हैं और डिसम्बर या फिर एक्सटेंड होके फेब्रुवरी तक को। तो ये फ्लावर को कैसे हम लोग टिका सकते हैं या उनके कॉन्स्टिट्यूएंट को कैसे बचा सकते हैं, तो उसके ऊपर मेरा बहुत चल रहा था। सो फिर मैंने देखा कि अगर हम लोग गुलकन बनाए तो मोस्ट प्रोबेबली जो एक्टिव प्रिंसिपल्स है वो वहीं पे लॉक हो जाएंगे ड्यू टू शुगर सिरप। और ये जो फ्लावर्स है ये कंजम्पशन के लिए भी अच्छा होगा, तो इसलिए मैंने वो कांचनार जो पुष्प है उसका गुलकंद बनाया। और यहाँ पे हमारे कॉलेज में हम लोग उसके ऊपर जो रिसर्च कर रहे थे जैसे बताया गया शास्त्र में, तो उस हिसाब से वो फेमिनाइन डिसऑर्डर्स स्पेशली जो रक्त प्रदर होता है या मेंसेस डिसऑर्डर होता है मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स उसमें इसका इफेक्ट बहुत अच्छा आया है। तो अभी हमारा वो रिसर्च चल ही रहा है लेकिन जो प्रोसेस है कंचनार गुलकंद बनाने की मैंने उसको उसके ऊपर सर पेटेंट लिया है और वो पब्लिश हुआ है सर अभी रिसेंटली 24 जून को। कांग्रेट्स, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। हमारे पास एक तो प्रोग्राम पहले सोफी जी जो आए थे यूनानी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ यूनानी मेडिसिन बेंगलोर से, तो सोफी जी भी कह रहा था कि उनके यूनानी सिस्टम में जो गुलकंद बनती है हाँ सर हाँ उसकी ड्राइंग वेरी स्पेशल काइंड ऑफ ड्राइंग, एक तो ड्राइंग इन द सनशाइन
एक ड्राइंग इन द मूनलाइट मूनलाइट हाँ हाँ सर टू डिफरेंट टाइप्स और उसकी इफेक्ट अलग अलग इफेक्ट दोनों सो इट वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग कमेंट मेड बाय सोफी जी सो लगता है कि ड्राइंग में भी यू कैन ब्रिंग अबाउट यस सर ड्राइंग से भी बहुत इफेक्ट होता है सर क्योंकि एक्टिव प्रिंसिपल्स जो है वो कितने लॉस हो जाएंगे सन ड्राइंग से और कितने वो टिके रहेंगे ड्यू टू मून ड्राइंग वो भी डिपेंड करता है सर बहुत बहुत धन्यवाद मृणाल जी प्लीज स्टे विद अस आपकी लास्ट एक पॉइंट जो आपने बताया धूपन कर्मा के ऊपर दैट इज ऑल्सो वेरी एक्साइटिंग क्योंकि yes. This dhupan karma is might be one of the most important ways to enable some inexpensive procedures for rural India. Yes, sir. Yes, sir. And it is followed in many rural areas, sir. आज भी जब baby हो जाता है तो sir baby होने के बाद में उसको हर सुबह में धूपन दिया जाता है. और धूपन में भी जो मोस्ट प्रोबेबली जो नियर बाय हमारे जो चीजें होती है जैसे सर उसमें एक ये रहता है कि जिसको हम लोग वचा कहते हैं फिर उसके बाद में हाँ सर वचा के साथ में उसमें थोड़ी सी हल्दी रहती है और तेज पान होता है और सर जो लहसुन होता है लहसुन का छिलका ये डाल के सर छोटे बेबीज को धूपन किया जाता है अच्छा अच्छा हाँ ये एक है जी साउथ में आई विल जस्ट put this on the screen here okay aparajita dhoom churna so isme hai ji I think you have these are the ingredients iske andar aur there is a very very good effect on microbial count ye result kafi is a paper from 2007 Microbial growth inhibition by Aparajita Dhoomachurna. So this is a related material. The reason why all this is important over Hindustan ki jo population ki isme, there is a recent paper 2020 zoonotic diseases in India. Or isme ji, there is some very valuable information. At the end of this paper, this is from International Institute of Health Management Research, Delhi. Ab isme at the very end, there is a point here, that all these measures, jo kuch Parul ji ne jo bataya aur aapne jo bataya, that measures for prevention and early detection containment, dhupana could be a very important way for containing this containment procedure and also reducing. Load of certain things. It must all become a part of the national health mission. Or isme, I just want to highlight one image before I give the floor to Agnihotri ji. This is India's population from 1800 to 2020. For 220 years, this is what India's population has gone. So. We have now reached soon to become the world's largest population. 18% of the world's population is living in India. We will soon, in a few years' time, we will overtake China as the most populous country in the world. In these kind of conditions, there is an even greater chance of zoonotic complications. So that is one important thing. In 1800, the population was only 169 million people in our land. And today we are almost 1.4 billion people and soon to be the largest. So there is a need to rethink how we visualize diseases and complications. Or yahan pe 1997 se Agnihotri ji batayenge hame ki unke ek कॉलेज की सोविनियर के अंदर एंड ही हैड रिटन वन आर्टिकल हियर पशुओं की इंटरेक्शंस सो आई विल लीव द फ्लोर फॉर अग्निहोत्री जी आई विल क्लोज दिस स्क्रीन अग्निहोत्री जी प्रणाम जी धन्यवाद सर नमस्कार प्रणाम प्रणाम जी एक्चुअली गेटिंग इंटरेस्टेड ऑन टुडेज टॉपिक
I just recapitulated that there was an article written by us, our three authors were there, and that was published in our college souvenir way back in 1997 when we were celebrating our alumnus meet. So in that magazine, though it is a 25 years back issue, and I think that by that time things were not so much developed, even otherwise we touched a few points which were well discussed today by Dr. Vaidya Parul ma'am, and again by Dr. Manal Akrey. The basic idea which I got is the observance of hygiene. Hygiene is to be observed by the human beings and also for the animals. It is equally important for both the living beings. Then only most of the diseases created by either side be automatically be put under control. We were just discussing that being a human, as a social person, apart from our own kids, we are always fond of having some other animals, kids, which are declared as pet animals in the form of doggies, cats, even rabbit. So many domestic animals are there, which are put in, and they are a great source of enjoyment and amusement as far as the our family babies are concerned. I got a point that apart from this zoonotic diseases, we are much more safe if we keep ourselves among the trees. There we are having no harm except a few thorny plants and some sort of that grass which leads to itching. Otherwise, we are so benefited by these plants, by the oxygen release, all that. And this is not with the animals, may it be pet or a little bit street dogs or wild. So we are supposed to be always scared regarding the diseases which they can spread. And ours diseases are a little bit not so important to be get infected. The animals are getting infected. We have got two separate issues. The one is keeping animals with us or making them domestic. On other hand, getting the flesh and meat of those animals which are means kept by others or we bring from the market. So there are two, say, nidan. There are two reasons where the diseases can be communicated from animals to human being. Simply by getting them nest, simply by getting them, say, domestic nature is one issue, and the infected consumption of infected meals, meat or fishes or eggs or any other thing of that nature may lead to so many diseases to the human being. Diseases coming from in a form of droplet infection or through sneezing or from their hair or from their expiration. These things are a little bit there, but as far as the greater concept which has been discussed by Acharya Shushruta regarding the types of krimi as Akris are discussing about, these are different things, but we are just dependent upon the cow milk. So bovine type problem is always there. We can start it. That's why this is the means dangerous disease as such, and within the, say, 1 day to 1 week, BCG is always inoculated to the newly born. This is what the concept is. So we are as much the, say, our resources are there, we try to keep ourselves away from the so-called or probable diseases. But as far as the closeness is concerned, one has to be very careful, and for that, hygiene, which is the first and foremost point, to be maintained from both the sides, by human beings and for the pet also. This is what my submission is. I'm not going to in the details because the things are already discussed. What are the diseases may take, like from rabies to anthrax to hereditary diseases to tularemia. So many diseases are there which are well discussed in volumes.
as this is not today's sound, it is, I think, how much? 137 years, 1885, 25, mm-hmm. and then 15. It is almost 130 years back, taken step by our Louis Pasteur, the father of bacteriology. So apart from his contribution as a vaccination, the day has been celebrated. But ours, say, viewpoint is that we are supposed to take care of as far as the hygiene is concerned. The hygiene from both the sides are to be kept, and it is very important. Thank you, sir. This is my assumption. Thank you. Ji, thank you. Thank you very much. Aapse, if I take one question, Ji, and to ask this question, Agniotri, I'm going to present it. एक वो जो रेफरेंस जो हमने बताया जी, आई एम जस्ट गोइंग टू पुट दिस ऑन द स्क्रीन, थोड़ा सा उसमें आई जस्ट वांट टू टच ऑन दिस वन पॉइंट जी, कि दिस इज फ्रॉम दैट पेपर ऑन ज़ूनोटिक डिजीज़ेस इन इंडिया, एंड द सेक्शन आई वांट टू हाईलाइट इज यहाँ पे जी, ये जो सेक्शन, ज़ूनोटिक डिजीज़ेस हैव बीन इंक्रीजिंग ग्लोबली एज वेल एज इन इंडिया, ऑफ 1,407 human pathogens, 816 were zoonotic, capable of being transmitted naturally between animals and humans. And it says these include 538 bacteria and rickettsia, 317 fungi, jo Parul ji ne jo bataya, 208 viruses, 287 helminths, and 57 protozoa. So the study has highlighted that as many as 13%, 177 of the total pathogens are emerging or re-emerging. Of these, 130 were classified as zoonosis. Isme ek cheez jo, what is being done, ye sawal ji, what is being done and what is needed, ye jo One Health approach, which is already being initiated by our Uttarakhand mein, it is already happening, ki thoda aur discussion is needed between veterinarians, healthcare providers, and public health facilities, trained workforce, wagara. Do you have some suggestions yahan pe? Is there something more that we can do? Or what is it that we can do? Kyunki if we look 50 years ahead, Agniotri, the system jo aajkal jo chal raha, कि पीपल आर स्टिल कीपिंग फार्म एनिमल्स, हो सकता है अगले 20-25 साल में दैट ट्रेंड विल डिसअपीयर एंड वी विल गेट मोर सिटीज, स्मार्ट सिटीज, ऑल ऑफ दैट, पीपल विल स्टार्ट मूविंग अवे फ्रॉम दैट प्रॉक्सिमिटी जो आजकल जो दिखाई दे रहा. सो देर इज अ चेंज दैट इज इट, वी आर इन अ ट्रांजिशन फेज, बट द ट्रांजिशन फेज इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. अगले हो सकता अगले 25 साल, there is a transition phase, people will move away. That period, this paper is suggesting we must have more dialogue. Kya, what is it that we can do for among the students? Thank you. Sir, as far as the magnitude is concerned, no doubt it is increasing like anything in India. And especially one point which I can appreciate that at present scenario, young people, boys and girls, both, they are getting their marriage late by 30 or 30 plus. And for their loneliness, they used to keep so many type of birds or animals, pet animals, rabbit, dogs, cat, albino rat, even so many they are, even squirrel, they are keeping in that way. So this is one thing. For the increasement in the magnitude of the say reciprocal diseases, what government is planning and what government is doing is one thing, that the maintenance or keeping a dog is rather more important than to cow. For cow, in veterinary hospital, the OPD ticket is only 5 or 10 rupees. For dogs, it is 50 rupees, and government has taken so many steps like getting every domestic dog especially to be registered, and a regular checkup at the veterinary hospital, though they are there in every district level, be done. This may be one of the suggestions also, that persons are
not getting registered or not frequently visiting or not continuing the full course as advised, say, 1 year vaccination program, especially dogs, because it is costing more than 5,000 rupees in a say, divided ordinance manner. So when it will go there, the nails, the spa, the hair, the ticks, everything is being checked. So this way, the health of animal can be observed or put under observation through a veterinary hospital doctor or compounder or the other ward boy, because a frequent visit will naturally protect the thing. And we have got a veterinary hospital or veterinary institute there in Pantanagar University itself. It is the agricultural university. We have got a BVDC and AH annual husbandry. So whole course is running, and there they know how the maintenance of animal house is done, how the crossbreeding is done, how the maintenance is there. The students are taught very in a very descriptive form. Now issue comes for the person, those who are giving the shelter, even those who are homeless street dogs, they are also given proper treatment as and when they get injured or something by the NGOs also. So works are going on, but it needs a lot of awareness. Regular checkup, if it becomes mandatory, things will come under control very short. This is what my one suggestion. Thank you, sir. Thank you. There is one condition. If the screen is visible, before I invite CP Sharma ji from Bhopal, I just want to highlight yahan pe ji, ye hamari National Health Service ki website hai. Wahan pe ye samasya, Lyme disease. Aur isme from ticks, they bite, and a lot of this is increasing here. And it's a very, very big problem. And the symptoms and the problems, the consequences are very important. I don't know, Hindustan mein Lyme disease ke bare mein kya hai, Pantnagar mein log bag, whether they're discussing these things or kya hai incidents. I wish to invite Sharma ji joining us from Bhopal. Namaskar, pranam ji. If Sharma ji is not available to join, I request Parul ji just to comment on today's presentations. Parul ji, pranam ji. Okay, Parul ji is not able to join us. Sir, I am available. I'm available. I was unmuting. Sir, aisa hai. Aaj ki. Ki zoonotic. जोनोटिक डिजीज के बारे में बात करते हुए अष्टांग हृदय में बताया है कि सुवर्ण का प्राशन करें, सुवर्ण जल का पान करें। ये बात थोड़ी ध्यान में लेनी चाहिए। और दूसरी बात जो मैं करना चाह रही थी वो ये है कि मेरे खुद के घर में दो डॉग्स थे। वन ऑफ देम जस्ट ग्रू, वॉज बॉर्न इन अवर नेबर्स, बट ही केम टू अवर हाउस एंड ही ग्रू on my table itself. मैं पढ़ाई करती थी और बीच में वो बैठे रहता था और ऐसे बड़ा हुआ. These dogs, हम zoonotic diseases के बारे में बात करते हैं, लेकिन जैसे अग्निहोत्री साहब आपने बताया कि emotional support बहुत देते हैं. They are more like friends than animals. तो उसने हमारे घर में एक बहुत बड़ा काम किया. My father was a chain smoker. And these two dogs helped him leave smoking. जो हम लोग नहीं कर पाए, ना मम्मा कर पाई, ना मैं कर पाई, वो इन लोगों ने कर दिया. They used to make such a face and they used to look at him in such a way that he felt embarrassed and he left smoking. And after leaving smoking, he said, "Oh, my friends, you helped me so much. I've just quit that thing and I'm so happy now." सो ये उनका बहुत ये अच्छा है. ये जो बात बताई है कि उनसे इन्फेक्शन लगता है, वी नीड टू ट्रेन देम कि एक जगह पे जाके वे अपना जो यूरिन स्टूल करना है वो करें.
तो फिर ये प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन मैंने जैसे बताया वैसे हम अगर उनको ट्रेन नहीं करेंगे तो उनमें वे तो पशु है, वो तो जो हम सिखाएंगे वही करेंगे। एंड देन वी कैन ब्लेम देम फॉर अवर क्या भी बोले हम क्या भी बोल सकते हैं, जो बोलना था सब मैं बोल ही बैठी हूँ, इससे ज़्यादा बोलना पब्लिक प्लेटफॉर्म पे ठीक नहीं होगा। लेकिन ये बात तो तय है कि ज़ूनोटिक डिजीज में ह्यूमन से एनिमल्स में न जाए, इसके लिए हम ज़्यादा रहे। फॉर एग्ज़ाम्पल जो मेरा विषय का डिजीज है HIV, वेन टू द चिंपांजीज फ्रॉम ह्यूमन्स एंड नाउ इट हैज़ रिटर्न्ड एंड वी आर अफ्रेड ऑफ एड्स। तो ये जो ध्यान रखने की बात है कि ये जो बोला गया है, हम लोग आयुर्वेद में बोलते हैं कि अयोनि मैथुन, यानी बिना ह्यूमन के मैथुन प्रक्रिया जब की जाती है तो अनेक रोग होते हैं, वैसा चरक में भी बताया, सुश्रुत में भी बताया। तो ये जो बातें हैं जो हमारे भारतवर्ष में भी अब आ चुकी है काफ़ी मात्रा में, उससे भी हमें काफ़ी सारे डिजीजेज होते हैं। तो ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि एनिमल जो है वो तो बेचारा कुछ जानता नहीं, द मैन नोज व्हाट ही इज डूइंग एंड ही शुड स्टॉप ऑल दिस। ये मैं कहने का प्रयत्न कर रही हूँ साहब कि जिस तरह एनवायरमेंट में हम लोगों ने प्रॉब्लम किया है उस तरह अब एनिमल्स में कर रहे हैं। दूसरी बात ये एक आई है कि हम लोग जेनेटिक म्यूटेशंस बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हॉर्स एंड डोंकी से तो म्यूल बनता है वो तो हम जानते हैं, लेकिन हॉर्स और काऊ किया है, अब ये टाइगर और लायन का कर रहे हैं। ये जो जेनेटिक म्यूटेटेड स्पीसीज आएगी वो काफ़ी कुछ प्रॉब्लम करेगी, क्योंकि हमको पता नहीं वे कैसे बिहेव करेंगे और फिर हम बोलेंगे कि देखो ये प्रॉब्लम आ गया। तो नेचुरली अगर कुछ होता है तो उसमें हम नहीं आते, लेकिन आर्टिफिशियली हम लोग नेचर की बातों में विक्षेप न करें तो बेहतर रहेगा। दूसरी एक बात जो मैंने वेटरनरी कॉलेज में ही लेक्चर के दौरान बोली थी कि आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन जो है उसका बढ़ चढ़ के उपयोग हो रहा है, क्योंकि भी हमें अच्छी औलाद चाहिए। अगर अच्छी औलाद चाहिए तो हम वो उसको उठा के यहाँ से वहाँ नहीं ले जा सकते, इसलिए हम लोगों ने शॉर्ट रास्ता निकाला। लेकिन जब मैंने अपनी तरह से सर्वे किया तो जिस तरह ह्यूमंस में इट हैज़ फेल्ड, सेम वे इट डज नॉट बी सो मच फ्रूटफुल इन एनिमल्स ऑल्सो। इसका मतलब ये हुआ कि दे आर ऑल्सो इमोशनल, दे हैव देयर ओन इमोशंस, दे हैव देयर ओन फीलिंग्स, दे आर ऑल्सो कम्युनिकेटिंग विथ हस। बट इफ़ वी डोंट अंडरस्टैंड देम एंड हम जो चाहे वो हम करते रहे तो बड़ी दिक्कतें होती है। इसलिए ये जो IVF के भी रिजल्ट्स बहुत बुरे आ रहे हैं सब, क्योंकि हम सिलेक्ट करें सांड को, काफ़ी सब वीडियोस मैंने देखे हैं कि उन लोगों में भी सिलेक्शन होता है, जिस तरह हम लोग भी हम ना जानते हुए वी आर नॉट अवेयर ऑफ इट, लेकिन हम भी जो पार्टनर का सिलेक्शन करते हैं उसके अंदर ऑर्डर का इफेक्ट रहता है ह्यूमंस में भी। उसी तरह ये पशु भी जो है, पक्षी भी जो है, ऑर्डर के बेस पे ही सिलेक्शन करते हैं और वे अपनी जो जाति है, प्रजाति जो है, उसका मेंटेन करते हैं, जेनेटिक लेवल जो उसका होना चाहिए उसको मेंटेन करते हैं। तो अब हम अगर बीच में आके अपनी तरह से सब प्लानिंग करेंगे तो उसमें भी दिक्कतें आनी शुरू हो गई है। जैसे कि हम लोगों ने ये जो काऊ बनाई तो काऊ जो है वो थर्ड जनरेशन में तो वो इनफर्टाइल हो जाती है। हाँ अग्निहोत्री साहब आप ठीक बताए, तो वो जो है वो द बेस्ट एग्जांपल मैं दे सकती हूँ। तो ये सब जो है वो न करे तो काफ़ी डिजीज को हम दूर रख सकते हैं। थैंक यू सर। थैंक यू पारुल जी, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर मैम, आपने बहुत बढ़िया बात बताई और हम समझते हैं आपके पास जो डोमेस्टिक डॉग्स का जो पालने का एक्सपीरियंस है, यू आर द डॉग ओनर एंड आपने बहुत ही बड़ा एक्सपीरियंस शेयर किया पापा की स्मोकिंग छुड़ाने का। मेरे पास भी पिछले लगभग 25 सालों से कोई ना कोई डॉग की रहा है और ब्रीड कोई भी हो, पोमेरियन भी रहा है, अभी तो गोल्डन रिट्राइवर लैब्राडोर है, और इतने एफिनेट रखते हैं एफिनिटी ये लोग, हमने हमेशा फीमेल ही रखा है।
मेरी तो माता जी का पास बैठ के पूरा सुंदरकांड सुना करते थे, सो स्पिरिचुअल, मैंने वो हिलके नहीं जाएगा बैठ के सुनेगा। और मतलब ये फीमेल ही थी, और मजेदार बात ये कि पहले वो मतलब मना भी नहीं करती, नहीं पसंद नहीं करती, थोड़ा स्केर्ड भी रहती थी आराम से। एक बार उनका मिल्क केक जरूर आधा किलो ले गया था डिब्बा पूरा ही, जब वो उस दिन व्रत था कुछ उनका। लेकिन हम लोगों के साथ में हवन में बैठना, रक्षाबंधन, घर के जितनी भी पूजा होती है उसको बैठना ही बैठना होता है, अपनी स्पेस ढूंढ के बैठता है। और जितने भी डॉग ओनर्स होते हैं उनमें जो स्मेल आपने कहा होती है, हम किसी का जाए इनके डॉग पाला, उन्हें पता है डॉग ओनर है, तो हम लोगों को डर नहीं लगता। न मेरे यहाँ अगर कोई डॉग ओनर, जैसे डॉक्टर उस दिन प्रोफेसर मीना आहूजा जी आई थी, हमारी स्पीकर थी, उनके हमेशा डॉग रहा है, वो तो इतनी है उनके, तो कूद के हमारा वाला लेबरा उनकी गोद में बैठता है, वीडियो बनते हैं, सैकड़ों वीडियो है। ट्रेनिंग आपने जो बताते हैं ट्रेनिंग मस्ट है, मेरे यहाँ न्यूज पेपर बाहर से मॉर्निंग वही लेके आती है, उसने मुंह में दबाना और तब तक खड़ी रहेगी जब तक वो हाई फाई करेगी और उसका उसको ट्रीट मिलेगी तभी वो पेपर देती है, तो बहुत अच्छा है। अभी उसका यूट्रस रिमूवल कराया हमने, उसको भी क्रॉस नहीं कराया, तो बहुत परेशान रही, मुझे 6-6 इंजेक्शन रोज को लगाने पड़े, अल्टीमेटली सर्जरी करानी पड़ी, पर फिर से उसको नया जीवन मिल गया, बहुत ही खुश रहती है। बच्चे तो दीवाने रहते हैं उसकी शादी ब्याह के लिए, उनकी शादियों में इसके पूरे पूरे वो का सेट आता है, पूरे पूरे उसके नई लीज बाई नेम इसके बर्तन आते हैं, बाई नेम पट्टा होता है, बड़ी बड़ी लीज है, पूरा न्यूयॉर्क से लेके हर जगह, तो डॉग का जहाँ तक सवाल है। और फुल वैक्सीनेशन घर पर आके कंपाउंडर ले आएगा या हम लोग ले जाते हैं, सबसे बड़ी है। और हम उसको लाए थे हाथ पर रख के लाए थे 28 दिन का एक छोटी टॉवल में, और आज वो 20 किलो का है, और उसकी पूरी 11 है, उसका एकादश टीम के मेंबर मोहल्ले के हर बच्चे उसको खिलाने आते थे, दौड़ाते थे, उसको अपनी ट्राईसाइकिल में पीछे बांध के उसके संग दौड़ते थे, तो उसका प्लेजर ही अलग है। बट आप मेंटेन करिए, जो उनकी डिमांड है वो उनको दीजिए, और वो बहुत प्यार देते हैं, बहुत सपोर्ट देते हैं, कभी अकेलापन नहीं महसूस होने देते हैं, तो आपका तो पर्सनल अनुभव भी है, और ये बिल्कुल सत्य है। डिजीज तो बहुत दूर की बात है, डिजीज नहीं, वो आपकी डिजीज को अपने ऊपर ले लेते हैं, आपके आपके हार्ड टाइम को अपने ऊपर ले लेते हैं, उनके संग सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू अग्निहोत्री जी। पारुल जी, सर आपने बताया, अग्निहोत्री सर, हमारे पास इस वक्त 4 बिल्लियां हैं, एक टॉमकैट है और 3 बिल्लियां हैं, तो वो सबसे छोटी है, वो बाहर बैठ के हमारे सुबह में प्रार्थना होती है, वो प्रार्थना सुबह में बैठ के सुनती है, वो मेरा कल ध्यान गया, बोले ये हर बार जब प्रार्थना शुरू होती है तो ये आवाज़ कैसी आती है, फिर कल मेरे ध्यान में आया कि वो वहाँ पे बैठ के प्रार्थना सुनती है और प्रार्थना ख़त्म होने के उपरांत चली जाएगी, वो फिर जब उसका खाने का टाइम होगा तभी आएगी, तो ये है। और ये जो मेरा टेनी है वो तो सिर्फ 6 दिन का था, 6 डेज when he came to our home and he was a such a person कि हमारी पूरी गली में कोई भी चोर आने से डरता था, भाई वो कुत्ता वहाँ है, चोरी करने वहाँ मत जाना। So people around me also miss him। पारुल जी, आपने स्वर्ण के बारे में दो चीज बताया जी, एक तो we have done a lot of discussion स्वर्ण प्रश्न, और दूसरी चीज क्या? सुवर्ण जल, स्वर्ण जल, इसके बारे में थोड़ा बताना जी। इसकी सर सुवर्ण धातु जो है, हम 24 कैरेट बोलते हैं, उसको गर्म करके पानी में उसको छोंकना है और वो पानी जो है वो सुवर्ण जल बन जाता है, वो कितना भी प्रदूषित पानी हो, पेयजल हो जाता है, वैसा रस तरंगिणी ग्रंथ का रेफरेंस है। थैंक यू, थैंक यू पारुल जी, बहुत बहुत धन्यवाद। पारुल जी, let us listen from either Jha Saab or Sharma Ji. Sharma Ji, namaskar. Fir we will conclude with Jha Saab, some comments. Hello, sir. Jha Saab, pranam ji. Hello, sir. Namaskar, namaskar. Namaskar ji, namaskar. नहीं नहीं, बड़ा अच्छा सुनने को मिला, और इसमें मैं बहुत कुछ जोड़ नहीं पाऊंगा, वैसे जैसे कि एनिमल के बिहेवियर और जिस तरह से आज एक जो छोटा छोटा लोनली परिवार है या एकल फैमिली है, न्यूक्लियर फैमिली है, तो उसमें एक आवश्यकता भी बन गई है, चाहे वो सुरक्षा की दृष्टि से हो या चाहे क्या मतलब, अरे कंपेनियनशिप, ये कंपेनियनशिप की दृष्टि से हो, और जब वो परिवार का परिवार में शामिल होता है तो लाइक ए फैमिली मेंबर, और फिर जो सारा हमारी आवश्यकता है करीब करीब वही सारी आवश्यकताएं उसकी भी होती है।
और तो ये एक तरह से जो हमारा इकोलॉजी बनता है, इकोलॉजी का एक पार्ट है, और जो बिल्कुल जब वो क्लोज हो जाता है। अब बहुत सारी चीजें जैसे स्पेरो आजकल बहुत जगह पे रेयर जैसा हो गया है। हाँ, गर्मियों में पता चला कि घर में घोंसला लगा लेना इनसाइड, और फिर ये सब और भी इस तरह के, जैसे एक क्या मैना करके, वो भी आजकल दिखाई नहीं देती है। फिर पैरट की भी संख्या कम हो रही है। तो ये सब जो हमारे बिल्कुल करीब थे और लोग इन सब से थोड़ा सा अपने को इनके साथ, इनके रहन सहन को भी अच्छी तरह से अनुभव करते थे। और कई बार जैसे पैरट के बारे में तो है कि लोग पिंजरे में उसको पालना और तरह तरह के श्लोक और क्या कहते हैं वो कविताएं और चौपाइयां सब याद करा देते थे और बराबर उसको रिपीट करता था। तो कुछ इस तरह की चीजें रही हैं और एक हमारे वो क्या कहते हैं परिवार का रहन सहन का एक अंग जैसा वो रहा। और लोग अब चाहे हमारे जो सोर्स हैं, चाहे मेडिसिन का हो या चाहे फूड का हो, तो तीन ही सोर्स हैं वो प्लांट किंगडम से लेकर के एनिमल और फिर मिनरल। तो उसमें जो एनिमल किंगडम की भागीदारी है वो छोटी भागीदारी नहीं थी। भारत में हमें लगता है कि जितना हम मांस वर्ग की चीजें और जितने जीव जंतुओं से प्राप्त होने वाली चाहे शहद हो या घी हो या और इस तरह की चीजें जितना हम सभी इस्तेमाल करते हैं, तो ये एक तरह से दूसरे देशों में हमें लगता है कि कहीं भी कम नहीं है, और बल्कि भारत से अधिक ही मुझे लगता है कि भारत के बाहर के देशों में देखने को मिलता है। तो ये एक अपना रहा है। और वही है कि अब जो डिजीज वाली जब बात आती है और फिर ट्रीटमेंट की बात आती है, तो ट्रीटमेंट में सिंपली जैसे कुछ चीजें बताई गई, इसी तरह से जो वेटनरी ड्रग के रूप में आज इस्तेमाल हो रहा है, तो वो और अलग तो कुछ है नहीं। वही सारी चीजें ह्यूमन में भी इस्तेमाल हो रहा है, वही वहां भी हो रहा है। एक बल्कि रसार्नव का एक श्लोक मैं एक आध बार पहले भी उद्धृत किया हूँ दूसरे संदर्भ में, लेकिन वो कहा कि यस्य रोगस्य यो योगः तेनैव सहयोजितः रसेन्द्रो हन्ति तन्रोगं नर कुंजर वाजिनां। वहां पर मनुष्य कुंजर हाथी हो गया और वाजी घोड़ा हो गया। तो वहां पर मनुष्य के रोगों और साथ साथ वेटनरी डिजीजेस में भी वो किसके लिए बताया है, वहां पर रसेंद्र के लिए बताया है, मरकरी के लिए बताया है। और मरकरी बेस्ड जो हमारे मेडिसिन है उसके लिए बताया गया है कि इट कैन बी यूज्ड नॉट ओनली इन ह्यूमन डिजीजेस इवन अदर देन द ह्यूमन आल्सो, दैट इज इन वेटनरी डिजीजेस आल्सो। तो ट्रीटमेंट की दृष्टि से द्रव्य में कोई बहुत ज्यादा नहीं, उसमें कोई बात है कि भाई एनिमल का साइज क्या है और क्या कहते हैं एक जो जनरल की डोज का जहां पर सवाल है, तो डोज अलग हो सकता है और बाकी एक्शन के लेवल पर जो एक्शन हम ह्यूमन में देखते हैं वही सारी चीजें। तो बड़ा अच्छा लेकिन बहुत लंबा चौड़ा और बड़े ही ज्ञानपूर्ण प्रेजेंटेशन मैडम ने बहुत सारी चीजें रखी हम लोगों के सामने और अच्छा ज्ञान वर्धन किया। मैडम को मैं हृदय से धन्यवाद देता हूँ। थैंक यू जी, थैंक यू सब। दिस ये जो एक शब्द जी, ये व्याधिक्षमत्व, व्याधिक्षमत्व इज वैल्यूबल एवरीवेयर। इट इज इम्पोर्टेंट फॉर ह्यूमंस, इम्पोर्टेंट फॉर एनिमल्स, एंड वी होप दैट वी कैन यूज द एनिमल मॉडल टू अंडरस्टैंड इवन मोर द मोड ऑफ बायोलॉजी ऑफ व्याधिक्षमत्व। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। और इसमें जी ये जो हमने जो दिखा है एक वो रिव्यू पेपर के अंदर, शायद थोड़ा सा वो इंडिकेशन है जी कहाँ पे व्याधिक क्षमत्व की जरूरियत कहाँ आजकल। ये दिस पेपर यहाँ पे ये जापानीज एंसेफेलाइटिस इज एंडेमिक इन मेनी डिस्ट्रिक्ट्स इन बिहार एंड उत्तर प्रदेश, इंडिया रिपोर्ट्स 70% ऑफ ग्लोबल
70% of global 58,200 Kalazar cases. Hindustan ki load hai ji. So there are many issues where our thinking must take into account this one health approach. So very timely thinking ki aaj ki samay pe we have talked about these things. We have one opportunity perhaps to also listen from Sharma ji joining from Bhopal. Sharma ji, pranam ji. Agar Sharma ji is not able to join us, then I return the floor. I want to thank all our presenters today. Pavan ji, first of all, thank you for bringing all of us together today to celebrate the World Zoonosis Day, celebrating the work of Louis Pasteur when his first studies were done on inoculating a young boy on this day in 1865, begins a whole new chapter in our understanding of human-animal diseases. And we have made progress, we have learned much more. And in India, the pressure is even greater with almost 1.5 billion people. The pressure to understand this interaction between animals and human beings, particularly in disease, needs to be understood better. And Ayurveda and Ayush systems, jo jaha sahab ne jo bataya ki rasa aushadhiya, how they can be used in small amounts, perhaps for animal and human diseases. This also needs understanding. This would be my very brief conclusion on a very, very wide topic, touching the whole area of One Health, human, animal, plant, and that whole sphere. So with those few words, my pranams to all our senior Gurujan here, or I return the floor to Pavanji. Pavanji, pranam. Namaskar, sir. बहुत ही अच्छा एक नए सब्जेक्ट पर डिस्कशन हुआ. आज तो बिल्कुल ही अलग सब्जेक्ट था, लेकिन हम सब उसके शिकार हैं जूनोटिक डिसीजेज के, क्योंकि हर घर में कोई ना कोई है. मेरे घर में भी तोता है. तोता. मैं इसीलिए आदरणीय सीपी शर्मा जी, मेरी आवाज सुन रहे हैं क्या? डॉक्टर सीपी शर्मा जी संभवतः नहीं. तो मैं आदरणीय अग्निहोत्री जी से कंक्लूडिंग रिमार्क्स की प्रार्थना करता हूँ. आदरणीय बीके अग्निहोत्री. थैंक यू शर्मा जी. नमस्कार. नमस्कार प्रोफेसर मदन तंबोली जी. नमस्कार जी. आज जो विषय उठाया गया हमारे वेबिनार के थ्रू, वो उन डिजीजेस के लिए उठाया गया जो पशु पक्षियों से मनुष्य में या मनुष्य से पशु पक्षियों में हो सकते हैं. अब यहाँ पर कहीं कोई कमी आ गई है, क्योंकि अन्यथा हम देखें तो पशु पक्षी मनुष्य के प्रिय रहे हैं, और मनुष्य इतिहास से इस बात का गवाह है कि वो अपने पास पालते रहे हैं, अथवा उनके मानसिक स्वास्थ्य उन्नयन के लिए हमेशा से, मनुष्य के मानसिक स्वास्थ्य उन्नयन के लिए हमेशा से वो कारक रहे हैं. हम बहुत पीछे अगर जाना चाहें तो ग्रंथ में रेफरेंस मिलता है रामचरितमानस में कि सीता जी के पास भी तोते थे जो वो शादी के साथ अपने साथ लाए थे. वो सोने के पिंजरे में रखे जाते थे, बहुत लाड़ प्यार से उन्होंने पाला था. हम शकुंतला के समय की चर्चा करें तो वो मृग शावक पालती थी, ऐसा महाकवि कालिदास जी ने अभिज्ञान शाकुंतलम में वर्णन किया है कि मृग शावकों के खुरों में ये जब कोई चोट लग जाती थी वो इंगुदी तेल लगा करती थी. लेकिन उन ग्रंथों में ये नहीं कहीं पर आया कि अमुक पशु से या अमुक पक्षी से उनके ओनर, उनके पालने वाले को कोई बीमारी हुई हो. और रही बात ये कि पशु पक्षियों को पालने वालों से कोई बीमारी हुई हो, ये भी कहीं इतिहास में नहीं मिलता.
कारण क्या है? श्रेष्ठ रूप से एक तो वो राजा महाराजा मिथिला नरेश की पुत्री थी, तो सोने के पिंजरे में रखेंगे ही। तो जो सोने की बात अभी मैडम पारू कह रही थी, ये सत्य है। अगर हमें किसी को प्योरीफाई करना है तो उन्होंने कहा कि स्वर्ण के आभूषण से या स्वर्ण पत्र से तड़का लगा के, छौका लगा के जो जल बना वो प्योरेस्ट हो गया। अग्नि को हम लोग सबसे ज्यादा प्योरीफाई करने का साधन मानते हैं। कभी कोई चीज दूषित हो कहते हैं अग्नि में दोष जल जाते हैं, इसलिए गर्म कर लिया, आग में कुंडों में भिगो लिया, कुछ किया इस ढंग से। तो लास्ट में आपने जो चीज टच करी कि क्या पशु पक्षियों से कोई व्याधि शमित वाली बात आती है, तो ये सत्य है। दिस इज द वर्च्यू एंड ब्लेसिंग्स इन डिसगाइज। ये बिल्कुल सत्य है कि पशु पक्षी जब होते हैं उनसे फॉर टाइम बीइंग इसे ही जो ओनर है, जो बच्चे हैं, कितने खुश होते हैं उनके चहचहाने से, उनके पंख हिलाने से, उनके पानी में नहाने से। डूब चिड़िया बताते थे, अगर वो पंख सिर जमीन में डूबो के चालू करती है, इसका मतलब बारिश आने वाली है, रेनी होगी, निश्चित रेनी होगी। कितनी थी, कौवा आ जाता है तो कहते कोई मेहमान आने वाला। पशु पक्षी मानव के बहुत बड़े इस तरीके से वो रहे हैं, रोग दोष की बात ही नहीं थी। आवाज से डॉक्टर पवन जी कह रहे हैं, हम लोग जो लोग भी डॉग पालते हैं, जिनके पास डॉग एज ए डोमेस्टिक पेट एनिमल के रूप में है, वो उसकी पूरी केयर करते हैं। उनकी पेडिग्री, उनकी टूथ स्टिक, उनका ब्रशिंग कराना, उनको स्पा, उनके नेल कटिंग, उनका प्रॉपरली टाइमिंग वैक्सीनेशन, ये सारा का सारा एसोसिएटेड है। उनके जाड़ों के हिसाब से उनके गद्दे, उनके लीज, उनका यहाँ पट्टा बनाया था, वहां कोई बीमारी, उन्हें कोई घाव ना बन जाए, हर तरीके से रहते हैं। और वही वो एक्सपेक्ट करते हैं, ऐसे आंखों से आंखें मिलाकर बात करते हैं, ऐसे आपको सिर्फ जवान समझ नहीं आ रही, आंखें सब भाव देती हैं। तो मोस्ट इमोशनल और एफिनिटी देने वाले ये रहते हैं। तो उसके बाद अब जो परिवर्तन हुआ वो हुआ हम लोगों की लापरवाही से। हम बीमार हैं तो पशु पक्षी से अपने को दूर रखें, वो निश्चित रूप से कातर भाव से, सिंपैथेटिक मूड से हम लोगों को देखते हैं। अगर कोई बुखार भी आया या कोई उतना एक्टिव नहीं जितना रोज रहता था तो भी उन्हें पता लग जाता है, फौरन आगे पीछे घूमते हैं, बेड के पास में, शहर के पास में क्या बात हो गई। और अगर वो बीमार है तो खाना छोड़ देते हैं, जैसे कि मैडम पारू कही रही थी, पानी नहीं पिए, दूध छोड़ देगा, दूध की प्रोटीन से उन्हें एलर्जी, हमारा ये बच्चा कई बार दूध छोड़ देता है, पर्टिकुलर देखते हैं सीजनल वेरिएशन में दूध छोड़ देता है, या जो उसके हेयर फॉल होते हैं तो दूध छोड़ता है। तो ऐसी बहुत सी चीजें वो मैसेज कम्युनिकेट करते तो हैं, हम उसको अंडरस्टैंड कर सके। तो आज की हम अपनी वेबिनार की शुरुआत कर रहे हैं ये स्टार्टिंग सेंटेंसेस के बाद, क्योंकि हमने कहा कहीं मिस ना हो जाए, इम्यूनिटी बिल्कुल मिलती है। तो आज की हमारी 405th वेबिनार, क्योंकि बिल्कुल एक नए टॉपिक के साथ में आई, वर्ल्ड ज़ूनोसिस डे के तौर पर, और पवन शर्मा जी ने अडॉप्ट किया आयुष पर जूनेटिक डिजीजेस। इसमें हमारे दोनों गेस्ट स्पीकर्स ने बहुत ही अच्छा न्याय किया, बहुत ही जस्टिफाई किया, और अच्छे से आयुर्वेद में ग्रंथों में स्थित जो चर्चाएं थी बताई। तो हमारे आज को प्लेटफॉर्म को जिन्होंने विभूषित किया वो प्रोफेसर मदन थंगवेलू जी, प्रोफेसर बीपी शर्मा साहब, डॉक्टर पवन शर्मा जी, डॉक्टर जगदीश्वर डोमा जी, डॉक्टर नरेंद्र दत्त तिवारी जी, डॉक्टर डी के श्रीवास्तव जी और डॉक्टर सी पी शर्मा साहब, अभी वो उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं। और हमारे दोनों गेस्ट स्पीकर वैद्य पारुल जोशी जी मैडम वो गांधीनगर से, और डॉक्टर मृणाल आर अकरे जो राजकोट गुजरात से जुड़ते हैं। उन दोनों ने आयुर्वेदिक सपोर्ट जो था उसके हम चर्चा की, बड़े डिटेल से उन्होंने बताया कि किस तरीके से इसको हम आगे ले जा सकते हैं। रही बात मदन थंगवेलू सर ने जो व्यक्ष आयुर्वेद और अपना पशु आयुर्वेद, हस्त आयुर्वेद, इसके साथ साथ उन्होंने हमारे जासराम ने भी चर्चा की कि हमारे पास जो कैटल्स होते थे, हम लोग उनसे रोगग्रस्त नहीं होते थे, उनके रोगग्रस्त होते पर हम लोग अपने बच्चों से ज्यादा केयरफुल हो जाते थे। खासतौर से हमारा कृषक वर्ग तो उन्हीं पर निर्भर करता है, उनकी सारी खेती उस जमाने में, तब ट्रैक्टर तो था नहीं, अगर खुरपका हो गया या लूज मोशन की डिजीज हो गई, ये सींग पक जाती थी, ऐसी बहुत चीजें जो अलर्ट रहते थे, स्पेशली डिलीवरी के टाइम पर, प्रेगनेंसी से लेकर डिलीवरी तक कैटल्स का पूरा मैनेजमेंट घर ही होता था, फुल टाइम तो नहीं कोई रखता है, डिलीवरी भी होती थी, तो उस समय उनको क्या देना है, कैसे खिलाना है, उनको दूध बढ़ाने क्या कुछ देना है, ये टोटल कृषक समाज के हर फैमिली मेंबर को, बड़े लोगों से छोटे लोगों तक पता होता था। गाय, भैंस, बैल, बकरी, सभी जो हमारे जो थे, जो दुधारू जानवर थे या उनके गोवंश के जो जानवर थे, उनका सबका रखरखाव रखा था। आज की परिस्थिति बदल गई, जैसे सर आपने कहा कि पॉपुलेशन बढ़ने के साथ साथ हम अधिक स्केर्ड हो गए हैं और डिजीज संभावना ज्यादा हो गई है। मोर ओवर गोवंश को छोड़ के हम अन्य चीजों को पालने लगे हैं, डॉगी से लेके कैटल और ये कैट और दूसरी चीजें होगी, इनमें जो कम्युनिकेशन ऑफ डिजीजेस है बिकॉज ऑफ द इल हाइजेनिक कंडीशन एंड अनअटेंडेड एंड केयरलेसनेस, तो ये चीजें ह्यूमन बींग को अफेक्ट कर रही है। तो उसमें ही आ जाता है
कि उनका वोमिटस है, उनका अगर स्नीजिंग है, उनसे संबंधित ऑपरेट इन्फेक्शन है, उस सबसे केयरफुल रहना चाहिए। और रही बात उनको हेल्दी रखने के लिए आयुर्वेदिक कॉन्सेप्ट को लेकर चले, तो पहली चीज तो वही आती है कि नीम पत्र सुरस से उनको नहलाना चाहिए। वो बहुत ही बड़ा हमारा जर्मिसाइडल है और उसका इफेक्ट जो है वो ह्यूमन बींग के लिए भी है, एनिमल कैटल के लिए भी है। और उनको हम स्वस्थ रखेंगे उसमें टाइम भी खर्च होगा और हमारी फिंगर टिप्स का टच उनको बहुत बड़ा मैसेज देता है, उनको एक ऐसा एक प्लेजर देता है कि हमारे हैं। और यही वजह है कि फैमिली मेंबर्स को कभी कोई अटैक होने की या एजाइल होने की नौबत ही नहीं आती है, बहुत ही केयरफुली रहते हैं। बल्कि उनके पास जो आना होता है उसकी एक बार आईडी जरूर चेक करते हैं, आगे पीछे घूमेंगे, पैर सूंघेंगे, मैक सूंघेंगे, उसके बाद फिर 5 मिनट 2 मिनट में सामान्य हो जाते हैं। तो कैटल्स में, डोमेस्टिक कैटल्स में जो माने जो दुधारू नहीं है उनमें डॉग टॉप पर है, डॉग को रखते हैं। आजकल उसकी डिमांड बढ़ गई और बहुत कॉस्टली भी हो गए। खैर, तो हमारे अक्रे जी ने भी यही बात रखी सामने कि क्या क्या संभावनाएं आयुर्वेद के कॉन्सेप्ट हो सकती है। उन्होंने बहुत बहुत बातें बतलाई, उसमें प्लांट किंगडम से जो चर्चाएं की और मैडम ने भी जो राजिका की बात रखी कि राई का उपयोग करने से हमारे पास मॉस्किटो रिपेलियंट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वैसे ही फ्लाई नहीं आएंगे, टिक्स नहीं आएंगे। एक ओवरऑल सर्वे में ये पाया गया कि हम अपने को कैसे हेल्दी रख सकते हैं अगेंस्ट द सो मेनी माने इन्वायरमेंटल इन्फेक्शंस और फ्लाई टिक्स ये जो चीजें हैं इनसे बचा, मॉस्किटोज इन सब बचने के लिए जो जितने प्रिवेंटिव मेजर्स आयुर्वेद में ऑयल बेस्ड तरीके से बताए गए उन पर चर्चा की गई। निर्मली और कमल का बार बार उदाहरण दिया गया, बताया गया कि हमारे जल शोधक द्रव्यों के तौर पर ये कितना बड़ा काम करते हैं। कंटेमिनेटेड वाटर को भी या मठ से भी कमल खिल जाता है, मीन्स अच्छी वस्तुएं भी हमें दूषित वस्तुओं से प्राप्त हो सकती हैं। एक बहुत बड़ा मैसेज है। पानी को साफ करने के लिए, पानी को मेंटेन करने के लिए जो बात आई वो रखिए। प्रोफेसर मदन सर जी ने भी इस बात को उठाया जो उन्होंने कोटिंग किया था कि एक्ने के मामले में किस तरीके से ये जो चीजें हैं जो हमारे सो कॉल्ड हमारे जूनेटिक डिजीज के अंतर्गत आ सकती है, उस संभावना को भी हमें दूर करने के लिए उनकी अगेन एंड अगेन बात आ जाती है कि हम उनकी हाइजीन का ख्याल करें। हमारे जो जो चर्चा हो रही थी जल जीवन मिशन के बारे में, जैनिज्म के बारे में, चतुर्मास में उबाले हुए पानी के बारे में, चतुर्मास में शाक सब्जियों का लीफी वेजिटेबल्स को अवॉइड करने का, ये सब कंटेमिनेटेड वाटर धुल के आएंगी या उनमें कंटेमिनेशन हो सकता है, इससे बहुत बड़ी चर्चा। ये बहुत बड़ा मैसेज है हमारे हिंदुत्व से युक्त सनातन धर्म में या इंडियन कल्चर में ये चीज आई हुई है कि किस महीने में क्या खाना है। बहुत बड़ा, बहुत ही कॉमन है, जीरा अगेन में नहीं खाना है, दही कब नहीं खाना है, एक एक महीने के लिए दधि व्रत होता है, एक महीने का दूध का व्रत होता है। वो सब इसीलिए थे कि हमारा जो गट फ्लोरा वो इंटेक्ट बना रहे, हम ऐसी किसी चीज से अपने शरीर को दूषित न कर लें जो बाहर से दूषण फैलाने की सबसे ज्यादा जिनमें लाइकलीहुड होती है, उनकी कंडीशन होती है। इसलिए 12 महीने का क्या लेना है क्या नहीं लेना है इसके लिए भी बहुत अच्छी चर्चा की गई थी। और उनमें जो कम्युनिकेट होता है वो माइक्रोब्स टाइप होते हैं, जो जरूरी नहीं किसी एनिमल सोर्स से आ रहे हो, वो मतलब डोमेस्टिक एनिमल सोर्स से आ रहे हो, वो वाटर कंटेमिनेशन की वजह से आते हैं। तो इसलिए जो रिस्ट्रिक्शंस हमारे हमारे आयुर्वेदिक दिनचर्या आयुर्वेदिक लाइफ स्टाइल पे हैं वो यहाँ पे बहुत अपील करने वाली चीज है। हम अपने को स्वस्थ बनाए रख सकेंगे, अपने साथ में रहने वाले जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, डोमेस्टिक हमारे जो बर्ड्स हैं, जैसे कि गुरु जी कह रहे थे मैना और गरेया जो है खत्म हो रही, कम आ रही, उनके लिए जो हम लोग नेस्ट लगा रहे हैं, पानी रखते हैं समर में, वो सब यही कॉन्सेप्ट था। लेकिन मैडम का जो कॉन्सेप्ट था बड़ा बड़ा आई ओपनिंग है कि किस तरीके से पानी जो बचा हुआ रखेंगे, उसको ठंडे मिट्टी के बाद में रखेंगे, उसको प्रेग्नेंट लेडी को पिलाएंगे, 9 महीने तक पिलाएंगे, तो वेयर विल देयर नॉट बी एनी चांस ऑफ इन्फेक्शन थ्रू द बीक्स ऑफ दोज बर्ड्स, वेदर दे आर कंटेनिंग और नॉट। इसमें एक थोड़ा सा क्वेरी लग जाती है कि उस पानी का एक बार हम फिजिकल एग्जामिनेशन, केमिकल एग्जामिनेशन, बैक्टीरियोलॉजिकल एग्जामिनेशन, ब्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन, सीरोलॉजिकल एग्जामिनेशन करके हमारे जो मेरा तो वाटर वर्क है, तो वाटर एग्जामिनेशन जो कॉन्सेप्ट हो उस पर उसको परकस कर लिया जाए, फिर वो निकलता है तो एक बहुत बड़ा साइंटिफिक मैसेज भी चला जाएगा। और उसके पीछे जो ट्रेडिशनल जो अप्रोच है वो तो सर्वाइव करी ही गई है, फिर उन्होंने हिस्ट्री में तौर पर एग्जाम्पल दिया, तो एक बहुत बड़ा एक हमें एक वजन मिल जाएगा कि हमारा वो जो हमारा नानी दादी का जो कॉन्सेप्ट था वो इतना फूल प्रूफ था कि आज हम लेबोरेटरी में ले जाकर उस चीज को केवल रीअटेस्ट कर पा रहे हैं, उसमें हम कमी नहीं निकाल पा रहे हैं। एक एक थ्रस्ट एरिया है, अगर वो चीज इसमें ऐसे बन जाए तो शायद हर प्रेग्नेंट लेडी के लिए एक
क्रेजी पॉइंट ऑफ क्रेज हो जाएगा और शायद कंपल्शन भी बन जाए कल को, क्योंकि हर कोई ये चाहता है कि पशु पक्षी की भाषा भी हम समझे, हमारा प्रयोजन ही समझे और उनके लिए एफिनिटी बनी रहे, क्योंकि पशु पक्षी से प्रेम करना ईश्वर से प्रेम करने के समान है और उससे जो रिटर्न मिलता है वो भी मैचलेस है, अमूल्य है, बहुत कुछ है। तो आज के मैसेज, आज का टॉपिक, आज के वेबिनार बहुत कुछ दे गया। हमारे सभी गेस्ट स्पीकर्स को बहुत बहुत बधाई, हमारे आज के जो प्लेटफॉर्म में हमारे जितने अधिकारी लोग जुड़े, हमारे जो सीनियर्स लोग जुड़े, उन सबको हमारा प्रणाम नमन, गुरु जी को विशेष रूप से अभिवादन और ओवर टू पवन शर्मा जी। थैंक यू सो मच। बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद। कल सुबह 5 बजे निकल कर मैं रांची पहुंचूंगा और रांची से लौटने में 8 बजे फ्लाइट है, तो मैंने कहा कल चॉकलेट और कैंडी पर है मीरा जी, चॉकलेट मिलेगी या चॉकलेट लेके बैठ के लेके बैठना पड़ेगा? वो पारुल जी हैं इस समय अपने साथ। पारुल जी क्या होममेड बनाती हैं कुछ? हमारे एक मैडम है क्या उनका नाम है, वो रुड़की में चॉकलेट से मतलब दिवाली में पटाखे भी बनाती हैं, होली पर उसमें बना तरह तरह का आलेखन अल्पना बनाती हैं, बहुत है और बिल्कुल होममेड, हैंडमेड तो होती है, होममेड है बहुत। उनको यहाँ चीफ मिनिस्टर से इनाम मिला हुआ है, रुड़की की है, चीफ मिनिस्टर से इनाम मिला है। चलिए बढ़िया, वर्ल्ड चॉकलेट डे है सर जी, और 9 तारीख को चॉकलेट डे तो फरवरी में होता है, उधर वैलेंटाइन डे के वीक में ये भी है सर, कई मनाते हैं, कई देश मनाते हैं सर। चलिए, और 9 तारीख को कामिनी पितरावण रस। अच्छा, रसशास्त्र वालों का विशेष आमंत्रण है? नहीं, लेकिन ये प्रोडक्ट के बारे में एक बड़ी अजीब बात मालूम पड़ी कि ये सेक्स के लिए कम और नशे के लिए ज्यादा यूज होता है। अब ऐसे कैसे कह सकते हैं आप, अगर कोई कहे सेक्स ही अपने में एक नशा है? वो केवल पंजाब में ही बिकता है सर। अच्छा, मैंने जितने बनाने वालों से पूछा, वो कलकत्ता का बनाने वाला भी बोलता है पंजाब में बिकता है, बिहार में बनाने वाला भी बोलता है वो उड़ता पंजाब है। नहीं, वो पंजाब वाले अब जान पाए उसको, जब इधर वालों ने उसको छोड़ दिया, उससे पेट भर गया। आचार रजनीश वाले क्रम में वो जो उनका पेट भर गया तो पंजाब वालों को पहुंचा, इतना आसानी से नहीं पूरा से चीज पश्चिम जाएगी जी सर। और 10 तारीख को इंदौर निकल जाऊंगा, तो इंदौर को शाम को मिलेंगे स्मार्ट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी पे, फिर आप लोगों के आशीर्वाद से चलती रहेगी यात्रा। अपने सेहत का ख्याल रखिएगा, यात्रा सुरक्षित रहिएगा। जय हो, जय हो, जय हो, आप सबकी जय हो। गुड नाइट, शुभ रात्रि सर। गुड नाइट मदन सर, प्रणाम। प्रणाम जी, प्रणाम सर, प्रणाम पारुल जी, प्रणाम।